الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. حدثنا محمد بن بشار 233 233 يا نديس نمبر. حدثنا محمد بن بشار حدثنا يحيى بن سعيد القتان أملأه علينا, يعني उन्होंने हमें ये इमला करवाई है हदीस. अमला يملئ इमला أن लिखवाना. حدثنا قرة بن خالد حدثنا محمد بن سيرين عن عبد الرحمن بن ابي بكر عن ابي عن رجل اخر هو افضل في نفسي من عبد الرحمن. عبد الرحمن روایت کرتے ہیں اپنے والد ابو بکر سے, وان رجل اور ایک اور شخص سے, هو افضل في نفسي من عبد الرحمن, اور وہ جو دوسرے شخص ہیں وہ میرے نزدیک عبد الرحمن سے زیادہ افضل ہے. دو راویوں میں تقابل کیا محمد بن سیرین نے عبد الرحمن اور ان رجلین کا, ان دونوں میں مجھے زیادہ عزیز جو ہیں رجل آخر ہے. ابو بکرہ فرماتے ہیں خطبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم النحر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی والے دن 10 ذوالحجہ کو خطبہ ارشاد فرمایا اور فرمایا لِيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ, چاہیے کہ بات کو پہنچا دے جو موجود ہے اسے جو موجود نہیں ہے. آج کے اس خطبے میں جو موجود ہے وہ اس بات کو پہنچا دے اس شخص کو جو غائب ہے جو موجود نہیں ہے. کیوں؟ فَإِنَّهُ رُبَّ مُبَلَّغٍ, کبھی جو مبلغ ہوتا ہے يَبْلُغُهُ أَوْ عَالَهُ مِنْ سَامِعٍ, یعنی جس کو یہ بات پہنچائی جا رہی ہے وہ زیادہ احفظ ہوتا ہے سامع سے. او آ احفظ کے معنی میں تو جو شاہد ہیں یہ کون ہیں اس حدیث میں؟ رب مبلغ يبلغه او عاله من سامع. اس حدیث کا کون سا لفظ ایسا ہے جو آخری ہے فانه رب, جو شاہد پر دلالت کر رہا ہے؟ شاہد کے لیے ایک اور لفظ اس حدیث میں استعمال ہوا ہے, وہ کون سا ہے؟ سامع. جو موجود ہے وہ سامع ہے نا, اور غائب کے لیے مبلغ, چاہیے کہ جو موجود ہے جو بات کو سن رہا ہے وہ اسے پہنچا دے جو موجود نہیں ہے, کیونکہ جو وہ مبلغ ہوگا وہ جو غیر حاضر ہے ہو سکتا ہے اس حاضر سے زیادہ احفظ ہو. تو علم کو آگے نشر کرنے کی جو برکتیں ہیں وہ ایسے ہی ہے, کبھی استاد اعلیٰ ہوتا ہے کبھی شاگرد اعلیٰ ہوتا ہے, اور یہ علم کا یہ سلسلہ آگے بڑھتا رہتا ہے. اور یہ فائدہ جو ہے استاد ہی کو ہے اگر اس کا طالب علم او آ ہے, تو پھر یہ فائدہ کس کو ہے؟ استاد کو فائدہ کیسے؟ استاد کو فائدہ رہتا رہے گا. بالکل, طالب علم اگر بہت اچھا ہے اور او آ ہے احفظ ہے اور پھر وہ آگے دین کو نشر کرے گا, اس سے زیادہ اگر وہ دین کی خدمت کر رہا ہے جتنا اجر اسے مل رہا ہے اتنا ظاہر اس کے معلم کو بھی ملے گا. جس طرح ایک باپ جو ہے اپنی اولاد کو آگے بڑھتا ترقی کرتا دیکھ کر خوش ہوتا ہے, یقیناً اگر اس استاد اور معلم کے دل میں اپنے طلبہ کے بارے میں یہی محبت بھرے جذبات ہوں, محنت والے جذبات ہوں, وہ آگے بڑھتا دیکھ کر خوش ہوتا ہو, تو پھر وہ یہی چاہے گا کہ اس کے طلبہ آگے بڑھتے چلے جائیں اور دین کی خدمت کرتے چلے جائیں. اور یہ صرف دین میں ہوگا, دنیا داری کے اندر تو حسد ہوتا ہے نا, کوئی آگے بڑھتا چلا جائے تو وہ اس کی ٹانگیں کھینچتے ہیں, کوشش ہوتی ہے کہ مجھ سے آگے نہ بڑھے, میری سیٹ پر نہ بیٹھ جائے. جبکہ دین کی برکت یہ ہے ہر شخص چاہتا ہے کہ مجھ سے بڑھ کر کوئی دین کی خدمت کرنے والا ہو. حدثنا ابو بکر بن ابي شيبه حدثنا ابو اسامه حا وحدثنا اسحاق بن منصور انبانا ان نضر بن شميل ان بعض بن حكيم ان ابيه ان جدي. جی بالکل, آپ کو ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ آپ بھی بڑھ چڑھ کر آگے دین کی نشر و اشاعت میں مصروف. پچھلے سال ہماری کلاس میں یہاں سے جو طلبہ سند فراغت جنہوں نے حاصل کی ہے ان میں ایک طالب علم اور ایک طالبہ تدریس کر رہے ہیں. ایک طالبہ نے ایک ادارہ کھولا ہے وہ چلا رہی ہیں ماشاءاللہ. تو جب انہوں نے یہ بتایا کہ فراغت کے بعد الحمدللہ میں نے ایک ادارہ کھولا اور میں نے چلا پڑھانا شروع کر دیا اس میں, تو ہمارے لیے بہت خوشی کی باعث بات بنی ہے کہ یہ صدقہ جو ہے وہ آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور ایک اور طالب علم ہے جس نے یہ الحمدللہ تدریس کے فرائض سر انجام دینا شروع کر دیے, تو یہ ہمارے لیے خوشی کا باعث ہے. یعنی جس طرح باپ کی زندگی میں اس کا بیٹا ترقی کرتا ہے تو وہ خوش ہوتا ہے, تو ہم بھی اسی طرح خوش ہوتے ہیں, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ اسی طرح دین کی خدمت کریں. بلکہ ایک اور کسی ابھی زیر تعلیم ہے وہ,
अब वो तीसरी में है या चौथी में या भी पांचवी में, किसी ने मुझसे पूछा कि साहब हम पढ़ा भी रहे हैं, तो यानी कुछ ना कुछ सिलसिला में शुरू कर दिया, तो अच्छी बात है ये। बीच में ऐसे टेढ़े मेढ़े सवाल ना किया कर। मुआविया अल कुशारी फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह का फरमान है, अला लियुबल्लिग शाहिदुल गाइबा, खबरदार, ये मुतनबी करने के लिए होता है, किसी को हाजिर करने के लिए, मुतनबी आगाह करने के लिए चाहिए कि जो शाहिद है वो बात पहुंचा दे गायब को। इससे एक और बात पता चली कि गायब के अंदर भी दिलचस्पी होनी चाहिए, कि जो शाहिद है ना उससे कहे जो आपने उस्ताद ने आपको पढ़ाया वो हमें पढ़ाए। गायब के अंदर भी दिलचस्पी होगी, वरना शाहिद तो नहीं है हर एक को जाते कहता रहेगा, गायब के अंदर भी अगर दिलचस्पी होगी तो फिर ये चीज मुआवनत का सबब बन सकती है। वरना फायदेमंद नहीं और सूदमंद चीज नहीं साबित होगी। और इसी तरह आपने देखा है सहाबा इकराम के अंदर एक और बात थी, तलबे इल्म के हवाले से बारियां तकसीम की हुई थी। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने एक और सहाबी के साथ, एक दिन मैं काम करूंगा दुनियावी मफाद, दुनियावी जो फवायद हैं अपनी जिंदगी गुजारने के लिए, उससे समेट कर लाऊंगा और आपने इल्म हासिल करना है, मैं उसमें से हिस्सा आपको दूंगा और जो आपने सीखा आपने मुझे सिखाना है। इस तरह क्या होगा, हमारे दुनियावी मामला भी हलते रहेंगे और तलबे इल्म में भी हम आगे बढ़ते चले जाएंगे। हमारे तलबा माशाल्लाह अगर गैर हाजिर हैं तो फिर वो जो उस्ताद ने पढ़ाया उसके बारे में पूछते भी नहीं है। अभी कुछ जैसे अभी सवाल आया कि कल मैं नहीं थी या परसों क्लास में नहीं थी मैं, तो कौन सी हदीस से पढ़ना है, ये सवाल बड़ा अजीब सा होता है ना। अगर आपकी कोई किसी वजह से क्लास मिस हो गई तो आपको उन हदीसों को पढ़ लेना चाहिए, सुन लेनी चाहिए रिगार्डिंग, ताकि फिर आपको पूछना ना पड़े मैं दो गैर हाजिरियाँ मैंने की, तीन की, और मैंने कहाँ से पढ़ना है। तो इसका मतलब वो आपका पहले वाला जो सबक है वो गया, और अगर फिर आ जाए पेपर उसी हदीसों से, फिर आपने कहना है पेपर बहुत मुश्किल था, पेपर आसान था लेकिन आप उसमें गायब थे। ऐसा ही है ना, ऐसा होता है, पेपर मुश्किल नहीं होता, दिलचस्पी कम हो या फिर छुट्टी हो फिर पेपर मुश्किल लगता है। दिल पे नहीं लेनी किसी ने बात, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात है जो हाजिर है, जो गैर हाजिर किसी वजह से मजबूरी हो सकती है, लेकिन ये आदत अपनी अच्छी ये बनाएं कि जब भी गैर हाजिरी हो जाए उस सबक को कवर करें। पहली बात तो कोशिश ये होनी चाहिए कि उस्ताद ही से पढ़ें, क्योंकि एक हकीकत है जो बात उस्ताद से पढ़ते हुए समझ में आती है, वह खुद पढ़ लें या किसी और से पढ़ें वो बात समझ में नहीं आती। उजर होगा, मैंने यही कहा ना, उजर होगा कोई ना कोई, लेकिन इस चीज को फिर कवर करना है। حدثنا احمد بن عبده انبانا عبد العزيز بن محمد الدراوردي حدثني قدامه بن موسى محمد بن حسين التميمي عن ابي علقمه مولى ابن عباس عن يسار مولى ابن عمر عن ابن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليبلغ شاهدكم غائبكم। ये शाहिद और गायब कौन से सीखे, बाप कौन सा होगा, शाहिद और गायब कौन सा बाब है, इसम फाइल और फाइल में बड़ा फर्क होता है। तो ये फाइल नहीं, इसम फाइल है, जमीन और आसमान का फर्क है इसम फाइल और फाइल में। शाहिद और गायब सुलासी मुजर्रद से है, शाहिद जो है शाहिद या शादु से है, और गायब गाबा यकीबू से है। लियुबल्लिग में जज़्म क्यों आई है, क्या हमारे दो लाम है जो जज़्म देते हैं वो कौन से, लामे अमर और लाए नहीं, हदसना मोहम्मद बिन इब्राहिम दमिश्की हदसना मुबशिर बिन इस्माइल अल हलबी अन मुआनि बिन रिफा अन अब्दुल वहाब बिन बुख्त अल मक्की अन अनस बिन मालिक قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نظر الله عبدا نظر, क्या माना है, खुश खुरम कर दे अबदन उस बंदे को, समिया मकालती जिसने सुना मेरी बात मेरी हदीस, फवाहा उसको महफूज कर लिया, वाई दिल में किसी चीज को उतार लेना, ثم بلغها عني फिर उसको मेरी तरफ से आगे पहुंचा दिया, فرب حامل فقه غير فقيه, कभी फिक को उठाने वाला खुद फकी नहीं होता, फिक को उठाने वाला खुद फकी नहीं होता, वरुबहा मिले फिकिन इला मन वाफका में, और कभी फिक को उठाने वाला जिसकी तरफ लेकर जा रहा होता है वो उससे ज्यादा फकी होता है।
यानी मुबल्लिक से ज्यादा मुबल्लग, सामे से ज्यादा गायब, शाहिद से ज्यादा गायब, जिसको बात पहुंचा रहा है वो अवआ होता है, अहफज होता है। अगला बाप पढ़ें, क्या बाप है? मन जाला अल्लाह मिफ्ताह लिल खैर, उस शख्स का बयान जिसको अल्लाह ताला खैर की कुंजी बना दे। रुपा माना कभी कभी, मिफ्ताह लिल खैर खैर की कुंजी चाबी। अनस बिन मालिक फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, इन्ना मिनन नासी मफातीह लिल खैर, लोगों में से कुछ खैर की चाबियां होती हैं, लोगों में से कुछ ऐसे हैं जो खैर की चाबी हैं। मगाली का निशर, और शर के लिए ताला होते हैं। खैर के लिए चाबी है और शर के लिए ताला है। वही ना मिनन्नास, और कुछ लोग मफातीह लिशर, शर की चाबी है, मगाली का लिल खैर खैर के लिए ताला है। फतूबा, तो खुशखबरी है, लिमन उस शख्स के लिए, जाअलल्लाहु मफातीह अल खैर, जिसको अल्लाह ताला ने खैर की चाबी बना दिया। जाअलल्लाहु मफातीह अल खैर अला यदैही, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खैर की चाबियों को उसके हाथ में रख दिया, उसके हाथ में खैर की चाबियां दे दी हैं। वबैलुन, और हलाकत है, लिमन जाअलल्लाहु मफातीह शर अला यदैही, तबाही और बर्बादी उसके लिए कि अल्लाह ताला ने शर की चाबियां जिसके हवाले कर दी हैं या जिसके हाथ में रख दी हैं। यह हदीस दीगर तुरक की वजह से हसन दर्जे की है, और इस हदीस में एक खूबसूरत बात यह है, बहुत ही अजीम बात है, बहुत ही अजीम सिफत है, अल्लाह रब्बुल इज्जत जिस इंसान से भलाई का इरादा फरमाता है उससे अच्छाई, नेकी, इबादत और आमाले सालेह करवाता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास आप जाते हैं, और जाते वक्त आपके उम्मीद दिलो दिमाग में ये होती है कि यहां से ना उम्मीद ही नहीं हो सकती, और कुछ लोग किसी के पास इसलिए नहीं जाते कि यहां से शर के अलावा कुछ नहीं मिलना, किसी के मजलिस में इसलिए नहीं जाते कि यहां बदतमीजी के अलावा कुछ भी नहीं है, और किसी के मजलिस में इसलिए जाते हैं यहां खैर ही खैर मिलती है। इसलिए इसको आप यूं भी समझ सकते हैं, रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया था कुछ लोग मुस्तरी होते हैं और कुछ मुस्तरा मेनू होते हैं। साहबा ने पूछा क्या मतलब इसका, मुस्तरी और मुस्तरा? आपने फरमाया कि जो दुनिया की तकलीफें बर्दाश्त करके आखिरत की तकलीफों से निजात पाना चाहता है, उसने किसी को दुख नहीं दिया, दर्द नहीं दिया, लोग उसको सताते थे, लोग उसको तंग करते थे, लोग उसको नुकसान पहुंचाते थे, ना इसने किसी को सताया, ना किसी को तंग किया, ना नुकसान पहुंचाया, ये दुनिया के गमों से राहत पाकर चला गया। मुस्तरा मेनू कौन है? जिसने लोगों को तंग किया, जुल्म, शर, फितना, फसाद, हर मुसीबत के अंदर, हर परेशानी के अंदर उसका हाथ होता था, और आखिरत में जब ये दुनिया से जाता है तो लोग उससे राहत पा लेते हैं, और ये दुनिया की राहतों से आखिरत की तकलीफों की तरफ चला गया, लोग इसे राहत में आ गए, और ये आखिरत में, दुनिया में अगर ये खुद राहत में था, सबको परेशान करके रखा था इसने, अपनी अय्याशी में मसरूफ था, अब आखिरत में बर्बाद हो जाएगा। इसलिए अपनी जात से मुआशरे में खैर फैलाएं, लोग आपके ताल्लुक से अच्छी उम्मीद रखते हो, अच्छी सोच रखते हो, अच्छी फिक्र रखते हो, आपके बारे में उनके तबसरे तजिए अच्छे हों, जबान के बहुत अच्छे हैं, अखलाक के बहुत अच्छे हैं, मुआशरे में अच्छे उमूर के ताल्लुक से बड़ी खिदमात है इनकी, और इस्लाह का काम करते हैं, फसाद को खत्म करते हैं, सुलो का काम करते हैं, ये है मिफ्ताह लिल खैर, मिग़लाक लिल शर। कुछ लोग होते ही ऐसे हैं जिनको कहा जाता है कि चलते फिरते चुगलखोर है, मशहूर होते हैं, इनकी नजर लग जाती, बहुत खतरनाक है ये, या कह देते हैं कि इनको आने मत दीजिएगा, क्यों, जब भी घर से होकर जाते हैं नुकसान ही होता है, इनको कुछ ना बताना, वरना इनकी कोशिश ये होती है कि ये जो ताल्लुकात है मुनक़ते हो जाए, इस तरह के लोग भी होते हैं। अब हमने तय करना है कि हमारा शुमार किसमें, इससे एक पैगाम भी है, और पैगाम ये है कि जब कुछ लोग अच्छे होते हैं कुछ बुरे होते हैं, और खुशखबरी है अच्छे लोगों के लिए और बर्बादी है बुरे लोगों के लिए, तो अपनी मजलिसों का इंतखाब इसी एतबार से करना है, आपकी मजलिस अच्छी होनी चाहिए, आपकी मजलिस में आने वाले लोग अच्छे होने चाहिए, आपके ताल्लुकात अच्छे लोगों से होने चाहिए। वजह क्या है? मुश्किलात आती हैं जिंदगी में भी, और जब हम दुनिया से जाते हैं तो उस वक्त हमें चाहिए होता है कि कम से कम हमारी
इस आखिरी अलविदा मुलाकात जो होती है, जो जनाजा है, इसमें कम से कम सही अकीदा, सही मनहज वाले लोग मौजूद हों। दुनियादारी के ताल्लुक से हमारे ताल्लुकात होते हैं, नतीजा क्या होता है, आपके जनाजे में ऐसे लोग भी आए होते हैं जो मुसलमान नहीं होते, परले दर्जे के मुशरिक होते हैं। ताजियत करने के लिए ऐसे लोग भी आते हैं जिनको कुछ अलिफ बे भी पता नहीं होती इस्लाम की, और आपके जनाजे में या ताजियत में अगर ऐसे लोग आए और ऐसे लोग ना आए जो इस्लाम और मनहज पर, सही अकीदे पर कायम हो, तो क्या फायदा इसका? आप अजनबी हैं, लेकिन आपको जानने वाला वो तबका है जो इबादत गुजार है, सही अकीदा है, सुन्नत से मोहब्बत करते हैं, बिदात और शिरक से बचने वाले हैं। तो अगर आपके जनाजे में 40 अफराद भी ऐसे इकट्ठे हो गए और वो जो गैर मनहजी और गैर अकीदे वाले लोग हैं हजारों की तादाद में भी हो, तो वो मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है। ये 40 अफराद ही काफी है आपके लिए। साल बिन साथ फरमाते हैं रसूल का फरमान, इन नहाद अल खैरा खजाइनो, ये खैर के खजाने हैं। इन नहाद अल खैर खजाइनो, ये जो खैर है ये खैर के खजाने हैं। ये खैर क्या है? खजाने हैं। ये भलाइयां खजाने हैं। वली तिलकल खजाइनी मफाती, और इन खजानों की चाबियां हैं। खैर खजाने हैं और खजानों की चाबियां हैं। फतूबा लियाबदीन, उस बंदे के लिए खुशखबरी है, जअलहुल्लाहु मिफ्ताहन लिलखैर, जिसको अल्लाह ताला ने खैर की चाबी बना दिया है, मिगलाकन लिशर, और शर का ताला बना दिया है। खैर निकलती है, शर बंद हो जाती है यहाँ पर। वबैलुन लियाबदीन, उस बंदे के लिए बर्बादी है, जअलहुल्लाहु मिफ्ताहन लिशर, जिसको अल्लाह ने शर की चाबी बनाया, मिगलाकन लिलखैर, और खैर के लिए ताला बना दिया। हदीस में भी वही बात है, जात से खैर निकलनी चाहिए, उमूर खैर, खैर के मामला आपकी जात से मुआशरे को मुअत्तर करें, ना कि शर और फसाद, शरंगेजियां मुआशरे के अंदर फसाद और इंतशार को पैदा करें। मुअल्लिम अन्नास अल खैर, लोगों को भलाइयां सिखाने वाला, उसका अजर क्या है? ये रिवायत चुके अगरचे इसकी सनद में अब्दुर्रहमान बिन ज़ैद बिन असलम ज़ईफ़ है, लेकिन तुर्क की वजह से कई और आसानी मौजूद हैं। अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह इस हदीस को हसन करार देते हैं। दोनों हदीसें, जो पहली हदीस है इसमें मोहम्मद बिन अबी हुमैद ज़ईफ़ रावी हैं, मोहम्मद बिन हुमैद, और इसमें है अब्दुर्रहमान बिन ज़ैद, लेकिन चूंकि इसकी आसानी मौजूद है इस वजह से दोनों हदीसें हसन है। अबू दर्दा रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, समीत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, मैंने अल्लाह के रसूल से सुना, आपने फरमाया, इन्नहु ला यस्तगफिरु लिल आलिम मन फिस समावाति व मन फिल अर्द, बेशक बख्शिश की दुआ करती हैं आलिम के लिए वो मखलूक जो आसमानों में है, वो मखलूक जो जमीन में है, हत्तल ही तानी फिल बहरी, हत्ता के समंदर की मछलियां भी एक आलिम दीन के लिए मगफरत की दुआ करती हैं। ये आलिम रब्बानी की फजीलत है, आलम रब्बानी, अल्लाह वाला आलम, जिसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत हो, खशियत हो, और लोगों की इसलाह करता हो, सिर्फ लिलाहियत हो, शोहरत का तालिब ना हो, इल्म को इसलिए नहीं सीखता ताकि लोगों के सामने मुकाबला कर सके, लोगों को नीचा दिखा सके, अल्लाह की रजा के लिए इल्म हासिल करता है, जहालत को खत्म करने के लिए इल्म हासिल करता है, तो उसकी यह फजीलत है, हर मखलूक उसके लिए मगफरत की दुआ करती है। अनस बिन मालिक, मुआज़ बिन अनस रिवायत करते हैं अनस बिन मालिक से, बल्कि मुआज़ बिन अनस रिवायत करते हैं नबी अलैहिस्सलाम से, कि मन अल्लमा इल्मन, मन अल्लमा इल्मन, जिसने इल्म सीखा, फलहु अजरु मन अमिला बिहा, तो उसको अजर मिलेगा जिसने उस इल्म पर अमल किया, ला यनकुस मिन अजरिल आमिल, अमल करने वाले के अजर में कमी नहीं होगी, जो अमल कर रहा है उसको भी पूरा अजर मिलेगा, और इस अमल पर तरगीब दिलाने वाले एक आलिम को भी उतना ही अजर मिलेगा। यह हदीस भी हसन दर्जे की है, इसमें फजीलत है अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर की। अगर कोई ये फरीदा सर अंजाम देता है अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर का, उसकी फजीलत है। अच्छा, ये जो तरीकाकार है अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर, ये कैसे हो सकता है? तकरीर से भी, तदरीस से भी, और तहरीर से भी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिस शोबे में आपको सलाहियत दी है, वो तदरीस का है, वो तकरीर का है, या वो तहरीर का है, उस मैदान में आप उतरें और अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के फरीदे को सर अंजाम देकर इस अजीम अजर के अंदर शमूलियत इख्तियार करें।
अबू कतादा रजी अल्लाह उन्हों फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लम का फरमान है, खैरुमा युखल्लिफुर रजुल, सबसे बेहतरीन चीज जिससे कोई आदमी अपने पीछे छोड़कर जाता है, सबसे बेहतरीन चीज जो इंसान अपनी मौत के बाद दुनिया में छोड़कर जाता है, सलासुन, तीन चीजें हैं, वलदुन सालिहुन यदउ लहू, नेक औलाद जो उसके हक में दुआ करती हो, वह सदकतुन तजरी यबलुगु अजरुहा, सदका जारिया जिसका अजर उसको पहुंचता रहेगा, वह इल्मुन युअमलु बिही मिन बादी, ऐसा इल्म जिसके बाद उस पर अमल किया जाता हो। औलाद सबसे अजीम इंसान की मीरास है, औलाद के हवाले से इंसान दुआ करता है कि अल्लाह ताला मुझे औलाद अता फरमा, और इसलिए दुआ करता है कि वो मेरी जायदाद का वारिस बन जाए। कहते हैं ना, क्या करेंगे आप इतनी जायदाद का, आपका तो कोई वारिस ही नहीं है, ये जुमले कहे जाते हैं। कुरान में भी अल्लाह ने जिक्र किया ना, ज़करिया अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी, हबली मिल्लतुन कवलिया यारिथुनी व यारिथु मिन आली याकूब, अल्लाह मुझे औलाद अता फरमा ऐसी जो मेरे मिशन की वारिस बन जाए और आले याकूब के मिशन की वारिस बन जाए। असल चीज ये है, अगर आप नेक हैं, अच्छे हैं, इल्म वाले हैं, तो आप अल्लाह से औलाद के ताल्लुक से ऐसी दुआ करें, अल्लाह ऐसी औलाद अता फरमा जो इसी मनहज पर, इसी अकीदे पर, इसी दीन पर और इसी इल्म के इस सफर पर हमारे हम सफर बन जाए। ऐसी औलाद एक फलदार दरख्त है जिसका साया और जिसका फल इंसान को वो कब्र में जा चुका होगा, हत्ता के कियामत कायम होने तक उसके समरात आगे मुंतकिल होते चले जाएंगे, उसको अजर मिलता रहेगा। सदका जारिया जो आगे कहा जा रहा है, इसमें औलाद भी है, औलाद के अलावा और क्या हो सकता है उसके लिए, हर वो ऐसा सदका जिसका अजर दायमी हो। मिसाल के तौर पर आपने अपने तलबा तैयार कर दिए हैं, वो तलबा भी आपके लिए सदका जारिया है, आपने कोई किताब लिख दी है, सदका जारिया है, आपने कोई इदारा कायम कर दिया है, सदका जारिया है, इदारे के क्याम में मुआवनत कर दी है, सदका जारी है, मस्जिद तामीर कर दी, सदका जारी है, आपने कोई कुआं खुदवा दिया, सदका जारी है, कोई मुसाफिर खाना बना दिया, सदका जारी है, आपने कहीं सायेदार फलदार दरख्त लगा दिए, सदका जारी है, किसी गरीब के घर में दूध वाला जानवर छोड़ दिया है, सदका जारी है, ये सदका जारिया की सूरतें हैं। आगे इल्म की सूरत है, ऐसा इल्म जिस पर अमल किया जाता हो। इल्म में क्या है, आपने किताबें खरीद कर दे दी, इल्म में क्या है, आपने तलबा तैयार कर दिए, इल्म में क्या है, आपने उलमा तैयार कर दिए, इल्म में क्या है, आपने को किताब लिख दी है, वो किताब पढ़ी जा रही है, पढ़ाई जा रही है, छप रही है, छपाई जा रही है, ये एक बेहतरीन अजर की सूरतें हैं जिसको हम सदका जारिया कह सकते हैं। दुनिया के अंदर रहते हुए हम में से, जाहिर है हम में से हर शख्स जो है फिक्र आखिरत रखता है, आखिरत पर हमारा यकीन है, मरने के बाद रब के हुजूर अपने पेश होना है और आखिरत में निजात के लिए कुछ ऐसा हमारे पास सरमाया हो जिस पर हमें बड़ी उम्मीद हो, उसके लिए दो काम बहुत जरूरी है, यानी जिस पर आपको कहते हैं ना आस हो, जिसको हम कहते हैं कि हमारे पास हमने कुछ ऐसी चीजें संभाल कर रखी होती हैं जिस पर हमें ये उम्मीद होती है, परेशानी के मौके पर हम ज्यादा परेशान नहीं होंगे कि मेरे पास ये चीज मौजूद है, तो आखिरत में इससे बढ़कर और क्या परेशानी हो सकती है कि वहां पर इंसान को निजात के लिए बहुत कुछ चाहिए होगा। उसमें एक चीज ऐसी कि आपका और आपके रब का इबादत के ताल्लुक से, वो किसी भी शोबे से हो, वो कौली इबादत है, वो फिल इबादत है, वो माली इबादत है, हर मामले में कोई ना कोई इबादत इस तरह की होनी चाहिए जिसमें आपको पता है या आपके रब को पता है, तीसरे किसी बंदे को कुछ नहीं पता कि आपने ऐसा क्या कर रखा है जिस पर आपको बड़ी उम्मीद है कि कल कयामत के दिन इसकी बुनियाद पर मैं कामयाब हो जाऊंगा, जिसको कहते हैं खुफिया इबादत। दूसरी चीज, एक खुफिया इबादत के साथ दूसरी चीज सदका जारिया की कोई ना कोई एक सबील होनी चाहिए, कोई ना कोई एक सबील जिस पर आपको बड़ी उम्मीद हो, मर जाने के बाद मेरी जाती तौर पर तो नामा अमाल का सिलसिला मुनकते हो जाएगा, लेकिन मेरा ये जो प्रोग्राम है जो सिर्फ इखलास की बुनियाद पर कायम है, मुझे बड़ी उम्मीद है कि ये अमाल मैं खत्म भी हो जाऊंगा, मट्टी में चला जाऊंगा, लेकिन इसका अजर मुझे मिलता रहेगा। ये दो काम ऐसे हैं जो इंसान इखलास के साथ, रब की रजा के साथ इनको अपनी जिंदगी में करके, छोटे पैमाने पर है या बड़े पैमाने पर है, अपने रब को राजी करने के लिए और आखिरत में सुरखरू होने के लिए वो कर जाए। अबू हुरैरा फरमाते हैं, इसी हदीस का सिलसिला है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इन्ना मिम्मा यलहकुल मुमिना मिन अमलिही, मोमिन को उसके अमाल में से और नेकियों में से, हसनात नेकियों में से जिसका अजर पहुंचता रहेगा, मिम्मा यलहकुल मुमिना, वो चीज जो मोमिन को पहुंचती रहेगी, मिन अमलिही उसके अमल में से, वह हसनात उसके नेकियों में से, बाद मौती ही उसके मरने के बाद, नंबर एक इल्मन, ऐसा इल्म, अल्लमहु जो दूसरों को सिखाया, वह नशारा हो और उसकी नशर इशात कर दी उसने, वह वलदन सालिहन तरकहु नेक औलाद छोड़कर गया, वह मुसहफन बर्रसहु
और विरासत में कुरान में चीज छोड़ कर गया, कुरान छिपवा दिया उसने, लिखवा दिया, हिफ्ज करवा दिया। और मस्जिदन बना हु, या कोई मस्जिद आमिर कर दी। और बैतन लेबनी सबील, मुसाफिर खाना बना दिया। और नहर नजराहू, नहर खुदवा दी, कुआं खुदवा दिया। और सदकतन अखरजा मिन माली ही, या ऐसा सदका जो उसने निकाला था अपने माल से, फी सेहती ही, सेहतमंद था वो, वहयाती ही, जिंदा था, यलहकुहु मिन बादी मौती ही, उसके मरने के बाद उसका अजर उसको मिलता रहेगा। असल सदका वही है, जब आप सेहतमंद हो, जिंदा हैं, उम्मीद है जिंदगी की, आपको माल की जरूरत है, वो माल आपकी जरूरत के बावजूद, सेहत के बावजूद, जिंदगी की उम्मीद के बावजूद अल्लाह की राह में निकालते हैं, ये वो माल है जो रब की रजा के लिए निकाला। वरना क्या होता है, जब आपको पता है अब उम्मीद ही नहीं रही, आपको मरना है आपने, और ये वैसे भी मेरे काम तो आएगा नहीं, तो आप सदके के सर्टिफिकेट लेकर चले जाते हैं, वसीयत, इतना सदका इधर दे देना, चेक लिख कर दे दिया, ये इसको दे दो। असल सदका वो है जो जिंदगी में दिया। अब जिस जिस पर आप साइन करके जा रहे हैं ना, जिस जायदाद पर साइन करके जा रहे हैं या वसीयत करके जा रहे हैं, वो आपकी नहीं है, वो किसकी है, आपके वरसा की है। असल जायदाद आपकी वो थी जब आप जिंदा थे, सेहतमंद थे, जिंदगी की उम्मीद थी, माल की जरूरत थी, उस वक्त इस जेब से जो निकाला आपने, वो है असल माल जो आपने अल्लाह की राह में निकाला। तो इस हदीस में सदका जारिया की कुछ सूरतें आपके सामने आई हैं। एक और हदीस अबू हुरैरा फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, अफजल सदकाति, अफजल सदका यह है, अन यतअल्लम अल-मरुल मुस्लिमु इल्मन, कोई इंसान, कोई मुसलमान दीन का इल्म सीख ले, अफजल सदका दीन का इल्म सीख ले, सुम्मा युअल्लिमुहु अखाहुल मुस्लिमा, फिर अपने मुसलमान भाई को सिखा दे। आप पैसे देकर किसी की जरूरत को पूरा करते हैं, वो उसकी जिस्मानी जरूरत है, लेकिन किसी को इल्म देकर उसकी रूहानी जरूरत को पूरा कर रहे हैं आप, और जिस्मानी जरूरत से ज्यादा रूहानी जरूरत होती है। जिस्म जब तक है, किसी ना किसी चीज से गुजारा हो सकता है, एक दिन भूखे रहेंगे तो हयात है, लेकिन अगर जहालत की बुनियाद पर कोई दिन गुजारेंगे, हो सकता है वो दिन ही आपकी बर्बादी का पेश खैमा बन जाए। ये रिवायत सनद में ज़ईफ़ है, इसकी सनद में इसहाक बिन इब्राहिम ज़ईफ़ है, और हसन बसरी का अबू हुरैरा से सिमा भी नहीं है, तो मुनकते भी है ये हदीस। سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين يا رب العالمين جي इस्मुल फ़ेल यहाँ से पढ़ना है, नहीं पेज नंबर क्या है, जमा मुज़क्कर सालिम, जमऊ लिल जमअल मुज़क्कर सालिम हुआ, अल इस्मु अल्लज़ी यदुल्लु अला अक्सरी मिन अथनैन बिज़ियादति वाविन व नूनिन अला मुफ़्रदिही अलामातिही युरफ़ऊ बिल वावी व युनसबु व युजर्रु बिल याई। जमा मुज़क्कर सालिम वो इस्म है जो दलालत करता है दो से ज़्यादा पर, या दो से ज्यादा पर, ज्यादा पर या दो से ज्यादा पर, वाव और नून नहीं। हाँ ना, ज्यादा पर, अल इस्म अल्लज़ी यदुल्लु अला अक्सर, ही ज्यादा पर, अक्सर मिन इस्नैन दो से ज्यादा, हाँ अक्सर मिन इस्नैन, हाँ दो से ज्यादा, ज्यादा पर, और जो है ना इसमें ज्यादा होते हैं वाव और नून, बी ज्यादा थी, बी ज्यादा, ज्यादा के साथ नून और वाव की ज्यादत के साथ, यहाँ ये भी ज्यादा थी वाविन है, ये क्या है तरकीब में, ये मुजाफिला जी मुजाफ मुजाफिला और नून मातू मातूफल होकर जगह भी ज्यादा थी वाविन व नून, सही वाव नून, वाव और नून की ज्यादत के साथ उसके मुफरद पर, जी जी अला मुफरद ही। फिर इसकी अलामत जो है वो ये है कि इसको रफा दिया जाता है वाव के साथ, और नसब दिया, और नसब और जर या के जरिए दिया जाता है। अल अमसिलतु अल मुदर्रिसूना मुखलिसूना رأيت المدرسين قرأت سيرة المؤمنين اشتريت الكتاب بعشرين ريالا تحذف نون جمع مذكر السالم عند الإضافة نحو قرأت مقالا عن مسلمي الهندي
ما رأيت مدرسي النحوي مدرسو النحوي أقوياء. ये बता रहे कि जब ये इजाफत के साथ आता है तो उसका नून गिरा दिया जाता है, हजफ कर दिया जी जाता है. बिल्कुल इधर कान इस्मु मुफरदन हुजीफा तनवीन عند الإضافة. और जब ये इसम मुफरद हो तो जो है तनवीन हजफ हो जाती है उसकी इजाफत के, मतलब इजाफत जब जी हो, बिल्कुल जैसे हाजा किताब अल्लाह सैयारत खालिद जदीद. सोगुल अमरी मिन الفعل अता, الفعل अता فعل ये ماضي. बात समझ आ गई ऊपर से गुजरी है। जी शेख. चलिए आगे बढ़े। सोगुल अमरी मिन الفعل अता, सौगुल अमरी मतलब बनाया जा बनाना हाँ सीगा अमर मिन सीगा फेल अमर, अता, हाँ सीगे की सीगा बात कर रहे हैं। ये सीगा है, सीगा अमर फेले अता से, अता या ती या था ना बाप, तो इससे सीगा अमर क्या आएगा वो बता रहे हैं। الفعل أتى فعل ماض مضارعه يأتي الأمر منه إيتي والأصل إئتي أبدلت الهمزة الثانية ياء فصارت إيتي وذلك لمناسبة الكسرة التي قبلها. हाँ ये कह रहे हैं अतः जो है वो फेले माजी है और उसका मजारे यती है, उसका अमर ईती आता है, लेकिन असल में जो है वो इत्ती है, उसको बदल दिया जाता है हमजा हमजा को या से बदल दिया जाता है, या को हमजा से बदल जाए बदल या को हमजा से बदल दिया जाता है। या को हमजा से बदल दिया जाता है, बस वो हो जाता है ई ईती थी तो ये जो जुमला लफ्ज होता है ये ई से ई टी हो जाता है। और ये कसरा की मुनासिबत से है जो इससे पहले गुजरे, क्या मतलब यानी कसरा की जगह जो है वो, यानी कसरा देते ना नहीं, उसकी वजह, अच्छा इससे पहले जो कसरा आ रहा है हाँ इसकी इससे वजह पहले से. कसरा हाँ थी ना, हमजा के नीचे कसरा थी, ई ती था, ई ती था, तो वो ये हमजा के नीचे, हमजा से पहले जो कसरा है ये इसको भारी पड़ती है, तो इसलिए वो या में तब्दील हो गया। تقول ايتي بالكتاب يا محمد ايتيني بالكتاب हाँ क्या اذا ترجمہ ہے ان دونوں کا؟ لاو ايتي لاو كتاب اے محمد. لاؤ دو مجھے جی شیخ لاو ہی ہوگا نا آؤ شیخ, لیکن یہ جب اس کے بعد باہر پہ جانا آتا ہے تو یہ اس کا معنی دیتا ہے نا. بات وہی ہے ٹھیک کہ لیکن یہاں سیگا یہ بنے گا کہ ای تی آؤ تم بال کتاب کتاب کے ساتھ آؤ صحیح ہے یعنی کتاب ہی لاؤ सही अता याती आना सही है वो तो आंगा ई तीनी बिल किताब लाओ तुम मेरी किताब बात आपकी इधर सही है कि बाहर आ जाएगा तो इसका मतलब लाव हो जाएगा लेकिन जब आप कहेंगे ईती बिल किताब तो इसका जो के साथ. तोड़ के माना है वो यही है कि आओ इस चीज को लेके, तो जब तुम आओगे इस चीज को लेके तो लेके ही आओगे ना। إذا كان الفعل للأمر وسبق بالواو أو الفاء فإن الهمزة الأولى تحذف والهمزة الثانية لا تحذف. جب فعل الأمر جو ہے उससे पहले जो है वो वाव या फा आ जाए तो हमजा उला जो है वो उसको हजफ कर दिया जाता है और हमजा सानिया को हजफ नहीं किया जाता. मुझे जैसे अजान हो रही है, 2 मिनट रुक। जी जैसे इसमें फ़ती बिहा मिनल मगरिबी, अब इसमें जो पहला हमजा था वो हजफ हो गया फा के आने की वजह से और जो दूसरा हमजा था वो बाकी है, और इसी में इसी तरह वतुल बुयूता मिन अबवाबिहा. क्या कह रहे हैं समझाए। इसमें कह रहे हैं कि जो जब फेले अमर जो है इसका ईटी का, जब इसमें जो है वो पहले उससे पहले फा या वाव आ जाता है तो वो जो पहला हमजा है ना ईटी का पहला जो हमजा है ये जो है हजफ हो जाता है और उसकी जगह फा आ जाता है, और फा या वा आ जाता है, और जो दूसरा हमजा होता है वो बाकी रहता है. जी बिल्कुल असल में ये था ई ती या इ ती था, तो क्या हुआ फा आ गया तो ये पहला गिर गया और हो गया फा ती। सही फा ती बिहा मिनल मगरिब,
इसका भी तर्जुमा क्या है, चलो फिर ले आओ ले आओ तुम उसको मगरिब वो, से, उसको मगरिब से, किसको, सूरज सूरज को, को वक्तुल मगरिब से ले आओ। ठीक, वकाल तआला, बुयूत मिन अबवाबिहा, और जी तुम सब आओ घरों में उसके दरवाजों से। तो यहाँ भी क्या था, पहला हमजा गिर गया, दूसरा बाकी रहा। चाहिए अल जुमला पढ़े, कोई और पढ़े। الدرس العاشر الجملة. الجملة نوعان، جملة جم جم جملة اسمية وجملة فعلية. الجملة الاسمية هي التي يكون صدرها أحد الأشياء الآتية. तो जुमले की दो किस्में हैं, जुमला इस्मिया और जुमला फेलिया. और जुमला इस्मिया जो है वो है जिसके बीच में इनमें से कोई चीज़ आए. अलिफ इस्म सरीह नहव अल्लाह गफूर هذه مدرسة أنا مجتهد الطالب غائب خالد مريض. با बात आसान सी है, समझ आ गई, जिसे चले आगे चलो। مصدر مؤول هو الذي يؤول بمصدر صريح ويتكون من حرف المصدر أن والفعل نحو قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأن تصوموا خير لكم والتقدير صيامكم خير لكم ونحو أن تبقى هنا أحسن لك والتقدير بقاؤك أحسن لك بقاؤك أحسن لك، بقاؤك أحسن لك क्या माना हुआ इसका, समझाई। أن تبقى كي بي مصدر مؤول क्या है, अच्छा مصدر مؤول هو الذي يؤول بمصدر صريح वो है जिसमें पहले सरी مصدر आता है जिसको मصدر صریح की तावील मिलाया जाए, जिसको مصدر صریح की तावील मिलाया जाए, वो असल तो फेल हो। ठीक है, مصدر क्या होता है, इसम होता है ना, जिससे फेल निकलता है। सही है, जरा भाई अदरिबू, इसका मसदर क्या है, दरबन, सर मारना, फतह यफ्तहु फतहन खोलना। सही, लेकिन यहाँ एक ऐसा फेल लाएंगे कि जो फेल अन के साथ मिलकर मसदर का माना देगा, इसको कहते हैं मसदर मुअव्वल। क्या कहते हैं, मसदर मुअव्वल। मिसाल के तौर पे अन तसुमु खैरुन लकुम, ये कि तुम सब रोजे रखो ये तुम्हारे लिए बेहतर है। तो इसका ये है तो फेल, अन के साथ आया है, लेकिन इसका माना क्या है, तकदीर क्या है, ऐ सियामुकुम खैरुन लकुम, तुम्हारा रोजा रखना, सियाम रोजा रखना, ये क्या है, ये मस्तर है। तो अंतसुमु ये क्या है, मस्तर, मस्तर की तावील में हो जाएगा। जैसे मिसाल के तौर पे अंतब का होना अहसन उलग, ये कि तुम यहाँ ठहरो ये बेहतर है तुम्हारे लिए, लेकिन ये अंतब का अन मस्तरिया है और ये अपने आने वाले फेल को मस्तर की तावील में कर देगा। दोबारा, अन मस्तरिया है और ये तब का जो फेल है इसको मस्तर बना देगा, मस्तर की तावील में कर देगा। तो क्या हो जाएगा, ये तबका बका यबका से जो मस्तर आता है वो क्या होता है, बका उन। कह रहे बका उका अहसनु लक, आपका ठहरना, आपका ठहरना आपके लिए ज्यादा बेहतर है। तो ये अगर शुरू में आ जाएगा क्या है, तो फिर ये भी जुमला इस्मिया हो जाएगा। अंतसुमु खैरुन लकुम अई सियामुकुम खैरुन लकुम, हाजा जुमला तु हाजी जुमला अल इस्मिया। जी, अन मस्तरिया आएगा, माना ये अन मस्तरिया वाला देगा, मस्तर की तावील में होगा। आगे बढ़े, हर्फुन मुशब्बहुन बिलफ़ेली, حرف مشبه بالفعل والأحرف المشبهة بالفعل هي إن وال وأخواتها والأحرف اح أحرف احرفني احرف، أحرف حرف की जमा احرف أحرف आती है। والأحرف المشبهة بالفعل هي إن وأخواتها हाँ, अगर हुरूफ मुशब्बा बिल फेल आ जाएगा जी. तब भी जुमला इस्मी होगा, आसान सी बात है, पढ़ी हुई आप लोगों ने। आगे अल जुमला, الجملة الفعلية अब ये दूसरा जुमला आ गया, एक जुमला क्या है, जुमला इस्मिया, और दूसरा जुमला क्या है, जुमला فعلية फेलिया। जुमला इस्मिया क्या है, कि जिसका जो सदर है, सदर जुमला है वो क्या है, आहद व शैल आतिया, और वो तीन क्या है, इसमें सरी हो, इसमें मस्दर मुअव्वल हो, या फिर हुरूफ मुशब्बा बिल फेल में से कोई आ जाए। ये तीनों आ जाएंगे तो क्या होगा, वो जुमला इस्मिया होगा। अब आ जाए जुमला फेलिया, पढ़े। هي التي يكون صدرها أحد الأفعال الآتية हाँ, जिसका सदरे जुमला जो हो وہ अफाले आतिया हो। अवलन पढ़े, فعل आप تام कोई और पढ़े। فعل تام هو الذي يكتفي بفاعله ويتم به المعنى. इसके लिए फाइल काफी होता है मायने को मुकम्मल करने के लिए. नहवा قرأ علي شرب محمد ذهب سعيد نامت طفل طلعت الشمس خرجت
فاطمة. جيد. فعل ناقص، فعل ناقص هو الذي لا يكتفي بمرفوعه ويحتاج إلى اسم، و يحتاج يحتاج إلى اسم منصوب لإتمام اسم الفاعل. منصوب لإتمام المعنى. पहले वाले में क्या था कि जो अपना माना फाइल के साथ आकर ही पूरा कर दे, ठीक है, सिर्फ फाइल आ जाए तभी माना पूरा हो जाएगा, सही। और ये क्या फेले नाकिस, कि सिर्फ मरफू नहीं चाहिए उसको, मरफू क्या होता है इसमें, मरफू क्या होगा, फेल के बाद फाइल मरफू फाइल होगा, फाइल फाइल होगा ना, तो यानी सिर्फ फाइल नहीं चाहिए उसको, मनसूब भी चाहिए, और मनसूब क्या होता है, मफ़ऊल होता है। कह रहे हैं अफ़अल अफ़ालु अन्नाक़िसा हिया काना व अख़वातुहा व कादा व अख़वातुहा नहवा काना अलजव्वु बारिदन। काना अलजव्वु नहीं आ सकता, सिर्फ ये जुमला ये फेल नाक़िस होगा, सही। सॉरी ये यानी ये मतलब एक फ़ायदा नहीं देगा, ये इसको चाहिए कि आगे मनसूब आए, इसका जो खबर है वो आए, ठीक। चल बात समझ आ गई, यानी जुमला फेलिया वो है कि जिसके शुरू में फेले ताम या फेले नाकिस है वो जुमला फेलिया होगा शुरू में। बहरहाल ज्यादा जो असल में ये जो मुझे समझ आया ना वो ये है कि इसमें जो सब्जेक्ट हो ना उसको ये कहते सदरे जुमले को आप शुरू का जुमला ही कहें, शुरू का ही कहें। जी बिल्कुल। अब आ गए अफ़ाइल शुरू। अच्छा जी, अब ऑनलाइन पढ़ ले, कोई कौन पढ़ेगा? السلام عليكم ورحمة الله. أفعال الشروع أفعال ناقصة تدل على تدل على البدء والشروع الذي أنشأ وأخذ وجعل وطفق وشرع. أفعال الشروع هي وہ افعال ناقصہ جو دلالت کرتے ہیں کسی کام کے شروع ہونے پر، علی البدء والشروع بالفعل، کسی فعل کے شروع ہونے یا ابتدا ہونے پر، اور وہ ہوتے ہیں انشأ وأخذ وجعل وطفق اور شرع. یہ عملها ان کا عمل ہوتا ہے تعملوا عمل كان ترفع الاسم، ان کا عمل تعملوا عمل كان ترفع الاسم، وہ عمل یہ کرتے ہیں کہ وہ اسم کو رفع کر دیتے ہیں. وتنصب الخبر الا ان خبرها يجب ان يكون جملة فعلية، فعلها مضارع لا يقترن بان المصدريه مطلقا. سری تو بہت مشکل ہے. تعملوا عمل یہ کرتا ہے کہ اسم کو رفع دیتا ہے وہ نصب دیتا ہے خبر کو، سوائے کہ ان لا ان خبرها ان خب... لا نہیں آ رہا سر، سمجھ نہیں آ رہا. سر نہیں سمجھ آ رہا. الا سوائے سر میری آواز آ رہی ہے؟ سر مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا اس کا مطلب. جی آ رہی ہے، اس کو سمجھ آ رہی ہے یہ بات، یہ تو پڑھی ہے نا آپ لوگوں نے. یہ نصب دیتا ہے خبر کو سوائے ان خبرہ یجب ان یکون، سوائے اس کی کہ اس کی خبر جو ہے وہ جملہ فعلیہ ہو، یہ مطلب ہے سر اس کا. یہ کہہ رہے یہ کانا کا کام کرتے ہیں لیکن خبر ان کی صرف جملہ فعلیہ ہو سکتی ہے. بالکل صحیح بات. تعملوا عمل کانا، یہ کانا والا عمل کرتے ہیں، اور کانا والا عمل کیا ہوتا ہے؟ ترفع الاسم وتنصب الخبر، خبر کو نصب اور اسم کو خبر، سوائے اس کے ان خبرها يجب ان يكون جملہ فعلیہ، سوائے اس کے کہ ان کی خبر جملہ فعلیہ ہی ہوتی ہے، جملہ فعلیہ ہی ہوتی ہے، اور اس میں بھی جو فعل مضارعہ ہوتا ہے وہ ان مصدریہ کے ساتھ نہیں آتا مطلقا، یعنی وہ مصدر مؤول بن کے نہیں آئے گا. آسان سی بات. افعال شروع کیا ہے؟ جو کانا والا کام کرتے ہیں، اپنے اسم کو رفع اور خبر کو نصب دیتے ہیں. خبر جو ہے وہ اسم نہیں ہونا چاہیے اور مصدر مؤول بھی نہیں ہونا چاہیے، بلکہ کیا ہونا چاہیے؟ جملہ فعلیہ ہونا چاہیے، خلاص، ٹھیک. امثلہ پڑھیں، سمجھ آ جائے گا. جعل المدرس يشرح الدرس اي شرع وبدا بالشرح. سمجھ آ رہا ہے؟ یہاں جعل کا سے مراد بنانا نہیں ہے بلکہ شرع، شروع کیا، بدا
اي جعل المدرس، مدرس شروع ہوا، يشرح الدرس، انہوں نے کیا کیا، درس کی شرح کی. اسی طرح توفیق الطالب یکتب، شروع ہوا طالب یکتب، لکھنا شروع کیا اس نے. اي شرعت ال... اچھا ایک اور مثال ہے، شرعت الام تعد الطعام، شروع ہوئی والدہ، تعد الطعام، تعد مانا عد يعد، اعد يعد اعدادا، اعداد جی، اعد اعد تیار کرنا، اللہ اکبر، تیار کرنے لگی. قرآن میں ہے نا، تلک الجنہ اعدت للمتقین، یہ جو جنت ہے کس کے لیے بنائی گئی ہے، اعدت تیار کی گئی ہے، یہاں بھی یہی شرعت الام تعد الطعام. اچھا کیا فرق ہے تعد اور تعد میں، جی وہ باب آتا ہے عد یعد، عدد یعدد سے عد یعد عدودا، صحیح. یہ کیا ہے تعد، یہ باب مزید فی میں چلا گیا، مجھول نہیں ہے یہ، یہ باب مزید فی میں چلا گیا، اعد یعد اعداد، صحیح ہے نا، اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا کبیرا، اللہ نے ان کے لیے مغفرت اور بڑا اجر تیار کر رکھا ہے، صحیح. سمجھ آ گئی بات، اگر عد یعد سے مجھول ہوتا تو کیا ہوتا، تو یہ ہوتا یعد یعد تعد، لیکن یہ کہ تعد، یہ یاد رکھیں کہ مزید فی میں باب فعال میں جو عین کریں اس کے نیچے کسرہ آتی ہے، یکرم یفعل یخرج یعد تعد. سمجھ آ گیا جی، جزاک اللہ خیرن، بہت چیزیں کلیئر ہو رہی ہیں جی، مجھے اندازہ ہے کیونکہ یہی اصل نحو ہے، یہی یاد ہونی چاہیے اور ابھی بھی نہیں بیٹھے گی دماغ میں، میں بھی بہت سی باتیں پڑھتا ہوں تو میں بھولا ہوتا ہوں، مجھے یاد آ جاتی ہے، یا جب میں مطالعہ کرتا ہوں تو مجھے واضح ہو جاتی ہے، تو یہ ایک دن میں نہیں ہوتی، یہ بار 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 پڑھنے سے، بٹھا دماغ میں بٹھانے سے اور پھر بعد میں دوسروں کو پڑھانے سے ذہن میں آتی ہیں، تو یہ نہ سمجھے بھائی کہاں پڑھا اور ذہن میں بیٹھ جائیں گی باتیں، اب اس کا مطلب یہ بھی نہیں بٹھائی بھی نہیں پتا، ایک دفعہ تو بیٹھے گی نہیں، کوشش کریں لگے رہیں، آئیں گی آہستہ آہستہ، ایک ایک بات دماغ میں بیٹھنا شروع ہوگی، ویژن کا ایک جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ اس میں کلیئرٹی آنا شروع ہوگی، گھبرانا نہیں ہے، ہاں بھائی تو مجھے یاد ہی نہیں ہو رہا، سمجھ نہیں آ رہا، تو بھول رہا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ایز لانگ ایز قرآن حدیث سمجھ آ رہا ہے، باتیں سمجھ آ رہی ہیں، آگے بڑھتے رہیں، آہستہ آہستہ یاد کرتے رہیں. بیسٹ ٹائم نحو صرف کو یاد کرنے کا کیا ہے، فجر کے بعد. میں شاید پہلے بھی آپ لوگ کو مثال دی تھی کہ میں نے یہ جو صرف ہے یہ میں نے اپنے کالج کے زمانے میں، اے لیولس کے زمانے میں فجر کے بعد پڑھی تھی، صبح فجر کے بعد اٹھتے تھے، آن لائن شیخ سے پڑھتے تھے، اسکائپ کا زمانہ تھا، ایک گھنٹہ ذرا بھائی یاد ریبو کر کر کے پوری کردان پڑھ پڑھ کے پھر کالج جاتے تھے، تو وہ بیسٹ ٹائم تھا، اور وہ آج مجھے اس کا احساس ہو رہا ہے کہ وہ میں نے اس وقت صبح صبح کے ٹائم پڑھا تھا تو مجھے کافی ذہن میں بیٹھا، اور جب میں کالج جاتا تھا تو مجھے محسوس ہوتا تھا کہ میں صبح پڑھ کے آیا ہوں تو میرا دماغ کھلا ہوا ہے، فریش ہوا ہوا ہے، اور جب میں پڑھتا تھا تو مجھے لگتا ہے ہاں میں آسانی سے باقی چیزیں بھی پڑھ سکتا ہوں، تو فجر کسی بھی چیز کو یاد کرنے کے لیے، دماغ میں بٹھانے کے لیے بیسٹ ٹائم ہے، صحیح. اور میں آپ لوگ کو پڑھاتا ہوں تو اس کی ترتیب ذرا مختلف ہے، اس کے بتانے کا انداز مختلف ہے، اچھا انداز ہے، تو میں بھی دن میں یہ سوچتا ہوں کہ صبح بیٹھ کے میں بھی ان چیزوں کو نا ذرا دوبارہ پڑھوں گا، مزید ذہن میں بٹھاؤں گا، سمجھ میں آنا ایک چیز ہوتی ہے اور یاد کرنا بالکل ذہن میں ذہن نشین کر لینا ایک الگ چیز ہوتی ہے، اس لیے آہستہ آہستہ یہ چیزیں سمجھ آئیں گی. چلیں، طول الزمان، لمبا زمانہ چاہیے، صحیح، یہی فرق ہوتا ہے ایک جاہل میں اور ایک عالم میں، عالم نے ایک وقت لگایا ہوتا ہے، بہت سی چیزیں جو وقت کے ساتھ آتی ہیں وہ ایک جاہل کے پاس نہیں ہوتی، اور یہ وقت بھی بڑا لمبا چاہیے ہوتا ہے، یہ بھی 6-8 سال کا وقت نہیں ہے، یہ ایک لمبا زمانہ چاہیے، پڑھتے رہیں، کتابیں پڑھتے رہیں، ادھر ادھر دیکھتے رہیں. اب جیسے یہ تفیقہ ہے، یہ اوپر آیا نا تفیقہ، ہاں اب یہ تفیقہ، تافا کا بھی آتا ہے اور تفیقہ بھی آتا ہے، صحیح. اب یہ میں نے پڑھا حدیث میں، اور وہ حدیث کی ایک شرح میں، تو وہ شارح نے بتایا کہ بھائی یہ تافا کا بھی لفظ صحیح ہے اور تفیقہ بھی لفظ صحیح ہے، تو اس طرح لیفٹ رائٹ سے بھی چیزیں کافی پتہ چلتی رہتی ہیں، جو پہلے دن سب کچھ نہیں پتہ چلتا، اس لیے محنت کرنی چاہیے. وہ کہتے ہیں جس شخص نے علم حاصل کیا اور اس طرح سے کیا کہ جیسے فوراً سے اس نے حاصل کر لیا، تو جھٹ علم حاصل کیا وہ بھٹ وہ علم نکل بھی جائے گا. وہ کہتے ہیں سائیکالوجی میں کرامنگ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، ہاں تو یہ علم ایسے نہیں ہے ایک رات میں نہیں آتا، ایگزام تو پاس ہو جاتا ہے، علم نہیں آتا. چلے،
अभी एराब आ गया, आखाजा तालिबु यक्तुबु, आखाजा क्या है? फ़िअल माज़िन नाक़िस मबनी अलल फ़त्ह। मुझे किसी ने कल मैसेज किया था कि जी हम ये बातें दोबारा पढ़ के टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हैं, तो भाई टाइम वेस्ट नहीं हो रहा, पढ़ के ये और मजबूत हो रही है, जिसको समझ नहीं आ रहा उसको दोबारा समझ आ रहा है, जिसको समझ आ गया उसको और रिवाइज हो रहा है और पक्का हो रहा है, वेस्ट नहीं हो रही कोई चीज़। थोड़े से तो पेज ये भी खत्म हो जाएंगे। आखादा फ़िअल माज़िन नाक़िस मबनी अलल फ़त्ह, आखादा जो है ये फ़िअल माज़ी है, नाक़िस है, नाक़िस क्यों है भाई? जी नाकिस का मतलब यही है कि ये, अच्छा जी, ये क्या है? फेले नाकिस है क्योंकि वो तो मिसाल होती है, महमूज होती है, ये यही होगा, इसकी किरदार पूरी नहीं आएगी, लेकिन कौन सी नहीं आएगी ये मुझे भी समझ नहीं आ रहा। सही, नाकिस क्यों है ये देखना पड़ेगा, लेकिन ये जैसे ऊपर गुजरे ना, हाँ ये बात आप आ गई समझ। ये देखिए ऊपर फेले नाकिस की मिसाल क्या है, पढ़े ऊपर गुजरे फेले नाकिस, फेले ताम और फेले नाकिस गुजरे ना ऊपर, समझ आ रहा है? जी इसको मंसूब की जरूरत है, बगैर मंसूब के ये अपना माना पूरा नहीं करेगा। जी चले आगे क्या है? हाँ तालिब इस मुआखदा मरफूउन व अलामतु रफ़ही अज़म्मा अज़ाहिरा, अलामतु रफ़ही ज़म्मा ज़ाहिरा, दख तुम क्या है? ये फेले मुजारे है, मरफू है, अलामतु रफ़ही अज़म्मा ज़ाहिरा, والفاعل ضمير مستتر تقديره هو والجمله فعليه من الفعل والفاعل في محل نصب خبر اخذ, समझ आ रहे? ये जो यक्तुब है ये फेल और फाइल और जुमला फेलिया हो जाएगा, जुमला फेलिया हो के अखदा की खबर बनेगा, एराब समझ आ रहे हैं? जी जी नहीं, यक्तुबु का फाइल तालिब नहीं है, यक्तुबु में हुआ जमीर है जो फाइल है, क्योंकि तालिब पहले चला गया। सही, जब आप कहेंगे अत्तालिबु यक्तुबु तो तालिब मुब्तदा है, यक्तुबु फेल और फाइल हुआ जमीर जो राजे है लौट रही है तालिब पे, वो मिलके ये खबर है। सही, जुमला फेलिया हो गया ये खबर है, लेकिन अगर आप कहें यक्तुबु अत्तालिबु तो फिर तालिब यहाँ पे फाइल बनेगा और यक्तुबु फेल बनेगा, समझ आ रही है? चल ये सिर्फ आगे पीछे करने से फर्क हो रहा है। चले मिनल अफाल, मिनल अफाल अयज़न अल्लज़ी तुअमल, पढ़े जी अब कोई और पढ़े ऑनलाइन। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सर। मिनल अफाल अयज़ अल्लज़ी तुअमल अमल कान अफाल अल मुक़ारबा अफ व अफाल अर रजा अफाल अल मुक़ारबति नहु कादा व औशक सनद रुसु इंशा अल्लाह अल फ़िअल औशक फिद दर्स, यानी अफाल में से जो दूसरे अमल करते हैं अफाल का वो भी है, अफाल मुकारबा है और वो अफाल रुजा भी है। अफाल मुकारबा जैसे कि कादा औशका ये सारे अफाल मुकारबा हैं और इनका दर्स इंशाअल्लाह ताला फेल औशका फिर दर्स ही में आएगा। व अफाल रजा नहु असा व लौलक तकुल असा तालिबु अन यंजह, उम्मीद है कि तालिब अन यंजह, सही है सर? जी जी उम्मीद है कि तालिब के वो कामयाब हो जाएगा, कि वो कामयाब हो गया इस तरह से आएगा या कामयाब हो जाएगा अन यंजह, हो जाएगा हो जाएगा। ठीक है इखलू लकत السماو ان ان تمطر وهذه الافعال الثلاثه اوشك وعسى واخلو لك يخسر لك اخلو لك, इसका माने बता दीजिए सर। यही है, करीब है, करीब के माने में, अच्छा उम्मीद के माने में, सॉरी उम्मीद के, उम्मीद के माने में या फिर तरजी के माने में इस तरह से आएगा। يكسر ترنا خبرها بان المصدريه, अक्सर उसका खबर जो है वो ان के साथ मिला हुआ होता है, بان مصدريه जो के नतहद्दसु अन्हु, इसका माने कैसा करेंगे सर?
जिसके बारे में बात कर रहे हैं, यानी जो सब्जेक्ट, जो सब्जेक्ट आसान अल्फाज सब्जेक्ट है, मुब्तदा सब्जेक्ट है और खबर प्रेडिकेट होगा जी। अल खबरु हुवा अल इस्म अल मरफू अल्लज़ी ततिम्मु बिल फाइदतु, यानी ये खबर जो है वो इस्म मरफू है जिसके जिसके फायदे के बारे में, ततिम्मु बिल फाइदतु, इसका कैसा करेंगे सर, ततिम्मु बिल फाइदतु, माइक में बोले, तिम्मा या तिम्मु कैसा होगा सर, ये भी इस मरफू ही होगा, खबर भी मरफू होगा और उसका फायदा बयान किया जा रहा है इस तरह से, जिसके बारे में बात की जा रही है या फिर जिसका फायदा बयान किया जा रहा है, नहीं बयान नहीं, अलिस्मुल मरफू अल्लज़ी ततिम्मु बिही अल्फाइदतु, ये वो इस्म मरफू है जिससे फायदा पूरा हो जाता है, हासिल किया जाता है, हासिल हो जाता है या कर लिया जाता, फायदा मिल जाता है, पूरा हो जाता है। अल किताबु जदीदुन फी हाज़िहि जुमलती अरदना अन नतहदसा अनिल किताब, यानी हम किताब के बारे में इसमें बात कर रहे हैं, अल किताबु मुब्तदा बन जाएगा, व अरदना अन नुकमिल अल कलामी लिततिम अल फाइदा, अन नुकमिल अल कलामा, नुकमिल अल कलामा लिततिम अल फाइदा, फकुलना जदीदुन, यानी हम कहेंगे जदीदुन, इस जुमले में अरदना हमने इरादा किया, अन नतहदसा कि हम बात करेंगे, अनिल किताबी किताब के बारे में, इज़न अल किताबु मुब्तदा, तो यहाँ पर क्या होगा, अल किताब मुब्तदा बन जाएगा, व अरदना और हमने इरादा किया, अन नुकमिल अल कलामा और हमने कलाम को मुकम्मल करना है, लिततिम्मल फायदा, फायदा हासिल करें, ताकि हम फायदा हासिल करें, फकुल नापस हम कहेंगे जदीदुन यानी नया, इज़न जदीदुन जो है वो खबर बचे, वमिन अल अमसिलति और इसकी मिसाल में, अल कुरआनु किताबुल्लाही अंता तालिबुन हाजा मस्जिदुन, अल कुरान कुरान अल्लाह का किताब है, अंता तालिबुन आप एक तालिबुन है, हाजा मस्जिदुन ये एक मस्जिद, ये मस्जिद है, इस तरह से, तो अंता मुब्तदा, हाजा मुब्तदा, अल कुरान मुब्तदा, ये सारे मुब्तदा बनेंगे और दूसरे जो है तालिबुन मस्जिदुन किताबुल्लाही ये सारे खबर बन, किताब अल्लाह मुजाफ इलैहि मुजाफ मुजाफ इलैहि बनकर खबर बनेगा अल कुरान का जी। बिल्कुल जजाक अल्लाह जी, बारक अल्लाह। अब कोई और पढ़े आगे, अनवा उल मुब्तदा, आगे कोई और पढ़ ले, हम पढ़े सर, नहीं पढ़ रहे, पढ़ रहे, वेट करें। अनवा उल मुब्तदा, अल मुब्तदा नौआन हुमा, इसकी अनवा उल मुब्तदा की दो किस्में हैं, इस्मुन सरीहुन नहवा अल्लाह रब्बुना मोहम्मदुन रसूलुना, इसकी मिसाल यह है कि अल्लाह हमारा रब है और मोहम्मद रसूल हैं, अल इस्लामु दीनुना और इस्लाम दीन है हमारा, नहनु तुलाबुन हम तालिबे इल्म हैं, हुन्ना तालिबातुन और वो तालिबात हैं, और दूसरी किस्म है मसदरुन मुअव्वलुन नहव अंतक्तबु दर्स अंतक्तुबा अंतक्तुब अदर्स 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 तुमने लिखा दर्स, तुम लिखो दर्स, अफजलु मिन अल्लाइब खेलने से ये अफजल है यानी बेहतर है, आई किताब किताबितुक अदर्स अफजलु मिन अल्लाइब, ये कह रहे ना मुब्तदा दो किस्म का होता है, वही बात इसमें सरी और इसमें यानी मजदर मुअव्वल, तो इसमें सरी तो आसान है, वाजे सरी इसम, मजदर मुअव्वल क्या है कि जो अन फेल हो असल में अन की वजह से वो मजदर की तावील में चला जाए, मजदर वाला माना दे, जैसे अंतक तो बदरसा अफजलु मिन अल्लाबी, ये कि आप लिखें दर्स को तो क्या माना हो जाएगा, किताब का दरसा आपका दर्स का लिखना अफजल ज्यादा अफजल है, मिन अल्लाबी खेलने से ज्यादा अफजल है, कुरान की आयत अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व अंतअफु अक़रबु लित्तक़्वा, ये कि तुम माफ कर दो, असल बात क्या है कि वअफुवुकुम अक़रबु लित्तक़्वा, तुम्हारा माफ करना ये तक़्वा के ज्यादा करीब है, सही। तारीफ अल मुब्तदा व तनकीरुहु, क्या मतलब तारीफ, तारीफ तो गुजर गई ऊपर, हाँ मारफा होना और नकरा होना, क्या है इसके बारे में पढ़े, तारीफ अल मुब्तदा व तनकीरुहु अल असलु फिल मुब्तदा अन यकूना मारिफतन नहव अल्लाह रब्बना नहनु तुलाबुन अना मुदर्रसुन मिफ्ताहुल जन्नत सलात, हाँ आसान सी बात है कि असल जो है मुब्तदा में, यानी डिफॉल्ट जो इस पे रूलिंग है वो क्या है कि ये मुब्तदा जो होती है वो मारफा होती है, ठीक, लेकिन कह रहे हैं कि याती मुब्तदा नकरातन भी शुरू थे, नकरा जो है मुब्तदा जो है नकरा भी होके आती है कुछ शुरूत के साथ, वो क्या है,
अब कोई और पढ़े जी, ऑनलाइन कोई पढ़े, इतने सारे लोग हैं। अस्सलामुअलैकुम। जी वालेकुम। सॉरी मैं सर, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है। मतलब मुब्तदा नकरा बनकर आता है जब वो शिबे जुमला हो, जैसे जारुन व मजरूर, जैसे जार व मजरूर औजर। जब हमारी खबर शिबे, जब हमारा खबर शिबे जुमला होगी तो हमारा मुब्तदा नकरा बनकर आएगा। हाँ, और ये नहीं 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 जब हमारी खबर जार मजरूर हो। सही कह रही है, जब खबर मुब्तदा पे मुकद्दम होगी और वो शिबे जुमले बन के आएगी, जैसे शिबा जुमला जार मजरूर या फिर जर्फ। अगर खबर जार मजरूर होगी और जर्फ होगी और मुब्तदा पे मुकद्दम होगी, यानी मुब्तदा मुअख्खर खबर मुकद्दम, तो फिर क्या होगा, ये खबर नकरा आएगी। मिसाल के तौर पे फिल बैत ज़ाइफ़ुन, हमारे घर में कौन है? मेहमान। इंदना सय्यारतुन, हमारे पास कार है। फौका शजरति उसफूरुन, पेड़ के ऊपर चिड़िया है। तो इसमें जो ये ली है, ये खबर मुकद्दम है और ये और अफ़ुन मुब्तदा मुअख्खर है। फिल बैती ये जार मजरूर है, ये शिबे जुमला है, ये खबर मुकद्दम है। और ज़ाइफ़ुन मुब्तदा मुअख्खर है जो नकरा आई है। इंदना ये खबर मुकद्दम है। सय्यारतुन ये मुब्तदा मुअख्खर है जो नकरा है। फौका शजरति ये ज़र्फ़ बनकर आई है जो खबर मुकद्दम है। और उसफूरुन मुब्तदा मुअख्खर है जो नकरा है। इज़ा काना मुब्तदा उस्मा इस्तिफ़हामिन, जब हमारी मुब्तदा इसमें इस्तिफ़हाम हो। नहवा मा बिका मन मरीदुन कम तालिबन फिल फ़स्ली, जब हमारी मुब्तदा इसमें इस्तिफ़हाम होता है तब वो पहले आता है। ऐसा है ना सर? जैसे माँ इसमें मुब्तदा है और बिका ये खबर है, मन इसमें मुब्तदा है, मरीदुन ये खबर है, कम इसमें कम तालिबन मुब्तदा है, फिल फ़स्ली ये खबर है। फस्माइल इस्तिफ़हामी मा मन वकम फ़ास्मा इल इस्तफ़हामी मा व मन वकम फी महल रफ़ा मुब्तदा, ये हमारे जो अस्मा इस्तफ़हामी मुब्तदा बनकर आते हैं और ये महल रफ़ा होते हैं क्योंकि ये सब मबनी होते हैं। व बिका व मरीदुन व फिल फ़स्ली खबर व मालूमुन अन्ना अस्मा इल इस्तफ़हामी नकरतन, और जो ये हमारी जो खबरें आई हैं ये सब क्या है? इस्तफ़हामी जी, अस्मा इस्तफ़हामी नकरतन, जो अस्मा इस्तफ़हाम की जो खबर अस्मा इस्तफ़हाम के बाद जो खबर आई है वो नकरा है, नकरा है। बिका व मरीदुन व फिल फ़स्ली, सर ऐसा ही है? सर आगे पढ़े जी, क्या बात समझ आई? सर इसमें ये है, जो अगर हमारी मुब्तदा खबर में अगर हमारा जो मुब्तदा है वो अस्मा इस्तफ़हाम है तो वो मतलब वो अस्मा जो इस्तफ़हाम होते हैं वो मुब्तदा ही बनकर आते हैं, और जो खबर है वो इनकी जो बिका मरीदुन व फिल फ़स्ली ये नकरा जो होती है खबर आमतौर पर नकरा, यही तो नकरा है, लेकिन यहाँ ये कह रहे हैं मुब्तदा भी नकरा होती है, तो उसका क्या ताल्लुक है इस बात से? सर क्या व मालूम अन अस्मा अल इस्तिफ़हामी नकिरातुन, क्या माना? व मालूम अन अस्मा अल इस्तिफ़हामी नकरातुन, और अस्मा इस्तिफ़हाम नकरा होते हैं जो हमें ये पता नहीं सर, आप तो समझा दीजिए। मैं समझा रहा हूँ, कहना ये चाह रहे हैं कि अभी उन्होंने कहा था ना कि मुब्तदा जो होती है वो मारफा होती है बाय डिफॉल्ट, लेकिन कुछ शर्त के साथ ये नकरा भी आती है। पहली शर्त क्या है कि खबर मुकदम हो जाए और वो शिबे जुमला हो। दूसरी ये है कि अगर मुब्तदा इसमें इस्तिफ़हाम में से हो, तो इसमें इस्तिफ़हाम चूंकि नकरा होते हैं तो अगर वो मुब्तदा बनेंगे तो मुब्तदा भी नकरा हो जाएगी, ये बात कह रहे हैं बस। ठीक है, यस सर, ठीक है सर। आगे कोई और पढ़े, तरतीब बैन अल मुब्तदा वल खबर, आखिरी बात पढ़े फिर खत्म करें। तरतीब क्या है, डिफॉल्ट तरतीब? चले मैं पढ़ता हूँ। अल तरतीब बैन अल मुब्तदा वल खबरी, तरतीब क्या है? अल अस्लु अन यतक़द्दम अल मुब्तदा अल खबरी, असल ये है कि मुब्तदा को खबर में मुतक़द्दम किया जाए। नहवा अंता मुदर्रिस अल कुरान किताबुल्लाह, अंता हफ़ज़ अल कुरान खैरुन लका, इन सब में मुब्तदा पहले है खबर बाद में है। ठीक है, अब वुजूब तक़दीम अल मुब्तदा, अब कुछ कैफियात, अब ये डिफॉल्ट पोजिशन है, असल ये है, लेकिन कभी कभार मुब्तदा को मुकद्दम लाना वाजिब होता है, कभी भी ये बाद में नहीं आ सकता। इसी तरह खबर को मुकद्दम लाना वाजिब होता है, उसकी क्या किस्में हैं? फिर इसी तरह कब जवाज है कि खबर मुकद्दम लाई जाएगी, किस पर? मुब्तदा पर। और आगे क्या है कि खबर की अनवाह है, तो ये इंशाल्लाह हम फिर अगली क्लास में पढ़ेंगे। यहाँ तक के लिए बस करें, आज जो पढ़ लिया उसी को जहन में उतार लें। आज हमने जुमले की बहस पढ़ी है, आज हमने अफ़ाले शुरू के बारे में पढ़ा है,
अफ़ाल मुकारबा अफ़ाल रिजा भी थोड़े टच किए थे, और हमने मुब्तदा खबर की तारीफ़ात पढ़ी हैं, मुब्तदा की अनवा पढ़ी हैं, इसमें सरी इसमें मुसदर मुअव्वल पढ़ा है, ये मारफा नकरा कब होता है ये भी हमने पढ़ा, मुब्तदा नकरा कब कब आ सकता है ये हमने पढ़ लिया, उससे पीछे चले जाइए तो हमने ये पढ़ा कि जुमला इस्मिया कब जुमला इस्मिया होता है, कि उसके शुरू में ये तो कौन सी दो चीज़ें आए, इसमें सरी मुसदर मुअव्वल आता है तो ये जुमला इस्मिया होता है, या फिर हरूफ मुशब्बा बिल फेल आ जाए, और जुमला फेलिया क्या होता है, जिसमें फेले ताम फेले नाक के शुरू में आए तो वो जुमला फेलिया हो जाता है। इसी तरह अतायाती से फेले अमर क्या आएगा, हाँ इति आएगा, और ये इति हो जाएगा, और इसमें फा या वाव लगे तो पहला हमजा भी गिर के सिर्फ दूसरा हमजा बाकी रहेगा। फिर जमा मुजक्कर सालिम हमने पढ़ा, इसी से हमने स्टार्ट किया था गालिबन, हाँ जी यही पढ़ा था हमने, और ये पढ़ा कि इजाफत के वक्त जमा मुजक्कर सालिम का नून जो है वो गिर जाता है, और जो अगर मुफरद हो उसमें तनवीन हो तो इजाफत के बाद तनवीन भी ख़त्म हो जाती है। ठीक है जी, कोई और सवाल? चलिए जी, सुभानकल्लाहु व बिहमदिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آیت نمبر 49، بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم، اس سے پہلے جو آیت ہے وہ کیا ہے؟ وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك اذا لارتاب المبطلون، ٹھیک ہے، یہ میسج دیا جا رہا ہے، بات کی جا رہی ہے اس آیت میں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے کوئی آپ پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے، آپ نے اپنے ہاتھ سے نہیں لکھا، نہ آپ پڑھنا جانتے تھے، اگر ایسا ہوتا تو پھر یہ باطل شدہ لوگ آپ پر شک کرتے، آپ کی نبوت پر، لیکن ایسا نہیں ہے، تو یہ تو معجزہ ہے، بلکہ یہ وہ آیات بینات، بلکہ یہ تو نشانیاں ہیں، بینات واضح، فی صدور الذین، کہاں پہ ہیں یہ نشانیاں، یعنی یہ جو قرآن ہے جو آپ کو دیا گیا ہے، یا یہ جو علم ہے جو آپ کو دیا گیا ہے، یہ کہاں ہے؟ فی صدور الذین اوت العلم، یہ علم والوں کے سینوں میں، یہ علم والوں کے سینوں میں، یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ علم کا محل کہاں ہے؟ دل ہے، سینہ ہے، علم کا محل کتاب نہیں ہے، لہذا امام شافعی فرماتے ہیں من تعلم العلم یا من اخذ العلم من بطون الکتب ضیع الاحکام، جو شخص کتابوں سے اپنا علم حاصل کرتا ہے وہ دین کا بیرا گرد کر دے گا۔ جو ہمارے یہاں علمی کتابی مشہور ہے نا، کتابی بنو اور علمی بنو، کتابوں سے پڑھو، استاد استاد کیا ہوتا ہے، انما العلم بالتعلم، علم جو ہے وہ تعلم سے آتا ہے، سیکھنے سکھانے سے آتا ہے، پڑھنے سے نہیں آتا۔ یہ نہیں فرمایا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم انما العلم بالقراء یا بالکتابہ، بلکہ فرمایا بالتعلم، تعلم کہتے ہیں سیکھنے سکھانے کو، سیکھنے سے آتا ہے، دو زانوں علماء کے سامنے بیٹھنے سے، بیٹھ کے ہونے سے آتا ہے۔ تو اگر ایک شخص کے سینے میں علم موجود نہیں ہے، علم کی نشانی ہے کہ وہ سینے میں پیوست ہوتا ہے، دلوں میں جا کے روٹ ہو جاتا ہے۔ اسی لیے ایک امام صاحب کے پاس، وقی رحمہ اللہ کے پاس کوئی شخص آئے اور کہا کہ علم جو ہے وہ سینے میں محفوظ نہیں ہو رہا، تو کہا کہ معصیتوں کو چھوڑ دو، کیونکہ علم جو ہے نور ہے، جس دل میں گناہوں کی تاریکی ہوتی ہے اس کے دل میں علم کا نور جمع نہیں ہو سکتا، کیونکہ نور اور تاریکی ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتا۔ اگر چاہتے ہو کہ علم کی حفاظت ہو جائے تو پھر گناہوں کو چھوڑنا پڑے گا۔ امام مالک نے غالباً امام شافعی سے یہ کہا تھا کہ میں تمہارے چہرے پر علم کا نور دیکھ رہا ہوں، اسے گناہوں سے مٹا نہ دینا۔ صدور الذین اوتوا العلم وما یجحد بآیاتنا الا الظالمون۔ اس میں ایک ہی بات بھی ہے کہ جیسے کہ سابقہ کتب جو تھی وہ صحیفوں میں ہوتا تھا، رسالوں میں ہوتا تھا، تختوں پہ اللہ کی کتابیں ہوتی تھیں، لیکن یہ قرآن کا خاصہ ہے کہ یہ سینوں میں ہوتا ہے۔ جیسے کہ ایک قاضی تھے، انہوں نے یہودی کو ایک دعوت دی دین کی طرف، یحیٰ بن اقسم قاضی، انہوں نے ایک یہودی کو دعوت دی دین اسلام کی طرف، تو انہوں نے قبول نہیں کیا۔ پھر ایک سال بعد وہ شخص آیا اور دین اسلام کو قبول کر لیا، تو قاضی صاحب نے پوچھا کہ پہلے میں نے تمہیں دین اسلام کی طرف دعوت دی تھی تو تم نے کیوں قبول نہیں کی؟
तो उसने कहा कि मैंने तौरात ली, थोड़ी सी रतो बदल की और वो मैंने मार्केट में बेच दी, बिक गई। फिर मैंने इंजील के साथ भी ये किया, वो भी हो गया। कुरान में मैंने थोड़ी सी तब्दीली की लेकिन वो नहीं बिकी, बल्कि मेरे मुंह पे दे मारी गई। तो इसका मतलब मैं समझ गया कि ये दीन इस्लाम जो है वो हक है और ये महफूज किताब है। एक छोटी सी तब्दीली भी जो है वो कबूल नहीं हुई। तो ये सीनों में इल्म, यानी अगर नुस्खों से आज कुरान चला जाए तो इसका मतलब ये नहीं कि कुरान उठा लिया जाएगा, कुरान लोग भूल गए। बिलियंस लाखों लोगों के सीनों में ये कुरान महफूज है। वमा यजहदु बिआयातिना इल्ला ज़ालिमून, और नहीं जोहद करते हमारी निशानियों के साथ इल्ला ज़ालिमून मगर ज़ालिम। जोहद का असल में मतलब ये होता है जो जान के इनकार किया जाए, यानी जो इल्म के बावजूद इनकार किया जाए। وقالوا لولا انزل عليه آيات من ربه, और कहा उन्होंने कि क्यों नहीं उतरती नाजिल होती इन पर, यानी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर, आयात मिन रब्बिह, निशानियां उनके रब की तरफ से। कुल इन्नमल आयातु इंदल्लाह, कह दीजिए कि बेशक इसके सिवा और कुछ नहीं कि निशानियां जो हैं वो अल्लाह के पास हैं, यानी अल्लाह की मर्जी से उतरती हैं, मेरा इसमें कोई अमल दखल नहीं होता। वह इन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं पता होता कि उनके हाथ से मौजज़ा ज़ाहिर होगा या निशानी ज़ाहिर होगी। वह इन्नमा अना नज़ीरुम, मेरा काम जो है वो निशानियां दिखाना नहीं है, मेरा काम जो है वो इन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन, मैं वाज़े डराने वाला हूँ। अवलम, क्या नहीं इनके लिए यकफिहिम काफ़ी, अन्ना अनज़लना अलैकल किताब, कि बेशक हमने नाजिल की है आप पर किताब, युतला अलैहिम, इस हाल में कि इन पर ये पढ़ी जा रही है। ये इस हाल में का तर्जुमा मैंने इसलिए किया क्योंकि युतला अलैहिम जुमला फेलिया है, जुमला फेलिया जब मारफे का बाद आए तो फिर वो हाल होता है। अलजुमल बाद अन्नकरा सिफातुन वलजुमल बाद अल मारिफा अहवालुन, ये कायदा है। वो जुमला जो नकिरा के बाद आए वो सिफात होती हैं, सिफत मौसूफ, और जुमला अगर हाल के बाद आ जाए तो, सॉरी, जुमला जो मारफा के बाद आए उसको वो हाल होगा। तो यहाँ पे जुमला युतला अलैहिम जुमला फेलिया है, युतला अलैहिम ये जुमला जो है वो अल किताब मारफा के बाद आए, तो इसलिए तर्जुमा किया गया हाल कौनिही युतला अलैहिम, यानी अवलम यकफिहिम अन्ना अनज़लना अलैकल किताब हाल कौनिही युतला अलैहिम, क्या इनके लिए काफ़ी नहीं है कि हमने इनकी तरफ किताब नाजिल की है इस हाल में कि उनकी तरफ ये पढ़ी जा रही है, यानी जिंदा जिंदा निशानी है। हाल कौनिही का माना ये दे रहा है कि ये जिंदा निशानी है, ऐसा नहीं है कि फौत हो चुकी। बाकी जितनी भी निशानियां हैं अंबिया अलैहिस्सलाम की वो उस वक्त के लिए महदूद होती हैं जिस वक्त वो निशानी जाहिर होती है, और नबी अलैहिस्सलाम की जो और भी जैसे कि शिका के कमर वगैरह है वो उस वक्त के लिए महदूद है, लेकिन कुरान जो जीती जागती निशानी है युतला अलैहिम पढ़ी जा रही है, तो क्या ये काफ़ी नहीं है इनके लिए। इन फी ज़ालिक लरहमतन व ज़िक्रा लिक़ौमिन युमिनून, बेशक इसमें अलबत्ता रहमत है और ज़िक्रा यानी ये नसीहत है, ज़िक्रा याद दहानी है, यानी ये पता चल रहा है इससे कि ज़िक्रा यानी याद दहानी है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद भी ये ज़िक्रा है, यानी ऐसी जीती जागती निशानियाँ हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी और आपकी वफ़ात के बाद भी ये निशानी है जिंदा। लिक़ौमिन युमिनून, लेकिन उस कौम के लिए ये ज़िक्रा और रहमत किसके लिए है, सिर्फ उसके लिए है, उस कौम के लिए जो ईमान लाते हैं। तो अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि मतलब एक तो ये जोहद का ना अल्लाह ताला ने कि वजह इन्होंने जो है वो जानते बूझते इनकार किया, मैंने बाबा ये शायद आया थे ना अल्लाह ज़ालिमून, इन्होंने जोहद किया और इसकी वजह ये है कि अगर वाकई इनका दिल सच्चे होते और इनके दिल में हिदायत की तलब होती तो एक निशानी काफ़ी है ना। एक निशानी काफ़ी है, तो ये क्या बात हुई कि एक निशानी आ गई, इतनी बड़ी निशानी है, जीती जागती निशानी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद भी निशानी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए कहा था कि मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी उम्मत जो है वो सबसे ज़्यादा होगी, क्योंकि मेरी निशानी जो है वो बाद में आने वाले लोगों के लिए भी है। और इसी तरह जो है वो, या इसका मतलब ये हुआ कि कुरान जो है वो हिदायत के लिए, रहमत के लिए, नसीहत के लिए और बतौर निशानी के लिए काफ़ी है। इसके बाद इंसान को और किसी चीज़ की तलाश नहीं होनी चाहिए। बाज़ लोग कहते हैं कि ठीक है कुरान क्या है तो ठीक है, साइंस से प्रूफ करके दिखाओ, और आजकल लोग क्या कहते हैं उससे प्रूफ करके दिखाओ, साइकोलॉजी क्या कहती है इससे प्रूफ करके दिखाओ, नहीं। अवलम यकफीहिम अन्ना अनज़लना अलैकल किताब अन्ना अनज़लना अलैकल किताब युतला अलैक, क्या ये कुरान काफ़ी नहीं है। उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तौरात के वर्के लेके आया ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुतहव्विकून फीहा या इब्न अल-खताब, तो अभी भी हैरत में और शक में है इब्न अल-खताब, जो मैं लाया हूँ वो बिल्कुल रोशन है, दिन की तरह बिल्कुल रोशन है, ऐसा नहीं है कि कोई मैं कोई चीज़ मिस आउट कर गया हूँ या मैं कोई चीज़ कमज़ोर लाया हूँ जिसकी तू सपोर्ट ढूंढ रहा है तौरात में, नहीं, ये बात नहीं है। इंसान को जो है वो काफ़ी होनी चाहिए, काफ़ी होनी चाहिए। कुल कफा बिल्लाही बैनी व बैनकुम शहीदा,
कह दीजिए ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कफा बिल्लाह कि अल्लाह ताला काफी है, बैनी व बैनकुम मेरे और तुम्हारे दरमियान, शहीदा बहैसियत गवाह, कफा बिल्लाह एतबार शहीदन यानी ये तमीज़ है, काफी है, किस एतबार से काफी है, गवाह के एतबार से, यालमु मा फिस समावाति वल अर्ध, वो जानता है जो कुछ आसमान और जमीन में हो रहा है, तो अल्लाह ताला गवाह है और वो काफी है। अल्लाह ताला गवाह कैसे है, यानी वो देख रहा है कि मैं अल्लाह के बारे में बात कर रहा हूँ और वो देख रहा है कि मैं अल्लाह की तरफ से वही तुम तक पहुंचा रहा हूँ और मैं जन्नत जहन्नम हूँ पूरा दीन तुम्हें बता रहा हूँ, यानी अल्लाह ताला की तरफ से तर्जुमानी कर रहा हूँ और मुझे कुछ हो भी नहीं रहा, मुझे कोई पकड़ भी नहीं आ रही। वलौ तक़व्वला अलैना बअदुल अक़ावील लअख़ज़ना मिन्हु बिल यमीन सुम्म लक़तअना मिन्हु अल-वतीन, अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं अगर ये हमारे बारे में कोई ऐसी बात कहे अपनी तरफ से, बअदुल अक़ावील बाज अगर कॉल भी हमारी तरफ मंसूब कर दे, लअख़ज़ना मिन्हु बिल यमीन दाएं हाथ से इनको पकड़ लेंगे, शहरत काट देंगे और फिर कोई इसको छुड़ा भी नहीं सकेगा। ये नबी अलैहिस्सलाम के बारे में बात हो रही है तो आप और मैं कहें जो बड़े जुरत के साथ जो है वो जी इस आयत का ये मतलब है, हदीस का ये मतलब है और ये जायज़ है ये नाजायज़ है, अपनी मर्जी से जो है वो हलाल हराम के फतवे लगा रहे होते हैं। तो अल्लाह ताला बतौर गवाह काफ़ी है, कैसे गवाह है कि अल्लाह ताला की तरफ से मैं बहुत सारी बातें बता रहा हूँ और मुझे अल्लाह की पकड़ भी नहीं आ रही, इसका मतलब ये है अल्लाह के दीन के बारे में अल्लाह पर कोई भी बात बांधता है ना उसको फ़ौरन पकड़ उसको दुनिया में पकड़ आती है, उसकी पकड़ हो जाती है। ये आलम हुआ फिस समा और वो अल्लाह ऐसा नहीं है कि उसको इल्म भी नहीं है बल्कि वो तो आसमान और ज़मीन में जानता है सब कुछ, वो जानता है मैं क्या कह रहा हूँ मैं क्या सोचता हूँ मेरे दिल में क्या बात है, इसके बावजूद वो मेरी मदद भी कर रहा है नुसरत भी कर रहा है मेरी दुआएं भी कबूल हो रही हैं। सवाल है ये कॉल किसका, किताबों से हासिल होने वाला इल्म नहीं, ये बहुत से उलमा का कॉल है, मैंने आपके सामने जो जिक्र किया है वो इमाम शाफ़ई रहिमहुल्लाह का कॉल है। आपको एक किस्सा सुनाऊँ, हमारे एक जाने वाले वो बता रहे थे कि एक यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे और बड़ी दीन के बारे में अपनी अपनी तरफ से बात कर लिया करते थे, जैसे कि इस तरह के होते हैं ना रुबाई बिदा किस्म के लोग होते हैं, जैसे कि अल्लाह ने फरमाया अर्रजुलु ताफ़िउ फी अम्रिल अम्मा, ऐसे बेवकूफ़ और जलील किस्म के लोग जो दीन के बारे में बात करेंगे या बड़े बड़े उम्मत के मामलों के बारे में बात करेंगे। तो वो भी इसी तरह का बंदा था, यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर था, उससे दीन का इल्म जो है मुस्तनद आलिम उलमा से हासिल नहीं किया था बल्कि यहाँ से किताब ले ली वहाँ से किताब ले ली इंग्लिश में किताब ले ली, तो उन्होंने जो है वो पता नहीं मेरे किसी जाने वाले से बहस हो गई थी, वो बहस कर रहे थे नहीं जी ऐसा है ऐसा है ऐसा है, तो वो कह रहे आपको ये मसला भी नहीं पता, ये मसला वो प्रोफेसर कह रहे हैं ये मसला तो तफसीर बेज़वी में लिखा हुआ है। अब वो सोच रहे हैं जो मुझे किस्सा रिवायत कर रहे हैं ये बेज़वी कौन है भाई, बेज़वी तो हमने पहली दफ़ा सुना है और वो भी तफसीर बेज़वी, ये बेज़वी कौन है, तो वो उनको समझ नहीं आगे दे रही कि ये बेज़वी है कौन जिनको ये बेज़वी बार बार कह रहे हैं और उससे हवाले नकल कर रहे हैं। तो पता चला कि ये तफसीर बेबावी है, बेबावी तफसीर बेदावी जो है मदारिस के आठवें साल में पढ़ाई जाती है, तो ये उसका नाम भी सही नहीं ले सक रहे थे, यानी ये मतलब ये है कि जो किताबों से इल्म हासिल करता है ना उसकी आप देखना कि उसकी प्रोनंसिएशन जो है ना वो अरबिक की वो सही नहीं होती है और बहुत से उलमा के बारे में और हदीस के अराब ही सही नहीं होंगे, उल्टी सीधी अराब पड़ेगा और इसीलिए जो हमारे जो उलमा है ना वो नहफ सर पे ज़्यादा फोकस करते हैं क्योंकि ये एक डिफरेंशिएटिंग फैक्टर होता है, क्योंकि जब आप इल्म को आगे ऐसे रिवायत करेंगे ना जैसे कि आप सुनेंगे ठीक है, आप ये हर उसके हर फन के साथ मसला ये कि अगर आप मिसाल के तौर पर इंग्लिश में कोई आप इल्म लेंगे तो जिससे आप लेंगे आप उसी के एक्सेंट में बात करेंगे या आप उसी की जबान में आप बोलेंगे, अगर आप किताबों से लेंगे तो आप अपनी तरफ से जोड़ तोड़ के जो है वो कुछ ना कुछ कर लेंगे। तो ये एक फ़र्क जाहिर करता है कि ये इसने किताबों से इल्म लिया है या फिर इसने उलमा से इल्म लिया, क्योंकि उलमा जो है वो यानी ये आप बेज़ावी है बेज़वी नहीं है ये कैसे पता चलेगा आपको, ये उलमा ने जब नाम लिए होंगे ठीक है। इसी तरह जो है वो इब्ने अकील है इब्ने उकैल नहीं है ये आपको कैसे पता चलेगा ये, तो इस तरह के जो लोग कसरत से इस तरह की गलतियां करते हैं ना वो उमूमन किताबी इल्मी होते हैं जिन्होंने किताब से इल्म लिया होता है। शेख ये थोड़ा क्लियर कर दें, आपने ये जो पिछली आयत कही कि अल्लाह काफी है शहीद उनके दरमियान, आपने ये कहा कि जो अल्लाह के बारे में झूठ बोलते हैं या उनकी पकड़ नहीं हो रही होती, तो इसके बाद आपके क्या मतलब था कि पकड़ यहाँ नहीं होगी वहाँ होगी या यहाँ भी होती है वहाँ भी होती है? दोनों जगह होती है पकड़, दोनों जगह होती है, ढील मिल सकती है लेकिन पकड़ होती है। वो यस्ताजिलून बिल अज़ाब और ये जल्दी तलब करते हैं आपसे अज़ाब को, यानी अज़ाब का जल्दी मुतालबा करते हैं। वलौला अजलु मुसम्मन लजाअहुमुल अज़ाब और अगर मुकर्ररा वक्त ना होता तो अज़ाब आ जाता उन पर। वलयतियन्नहुम बग़ततन वहुम ला यशुरून और ज़रूर बिल ज़रूर इन पर आके रहेगा अचानक वहुम ला यशुरून इस हाल में कि वो उसका शोर ना रखते होंगे। तो ये मुशरिकीन मक्का जो है वो मुतालबे किया करते थे कि अगर वाकई हक पर हैं और अजाब के वादे कर रहे हैं तो फिर ला के दिखाएं अजाब का है, अजाब ला के दिखाएं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला
कि एक हिकमत होती है, अल्लाह ताला एक तकदीर है, अल्लाह ताला ने हर चीज़ को उसके मुकर्रा वक्त पर अपनी हिकमत के तहत तय किया हुआ है। तो अगर ये वजह ना होती तो तुम तो अजाब के बड़े मुस्तहिक हो, अजाब आके गिर पड़ता तुम पर। सिर्फ वजह यह है कि कुछ हिकमतें हैं, कुछ अल्लाह ताला की तदबीरें हैं, और वो बेहतर अल्लाह ही जानता है कि अजाब का वक्त कौन सा है। और वैसे भी नबी अलैहिस्सलाम की जो उम्मत और जो नबी अलैहिस्सलाम की जो उम्मत दावा है, दो तरह की उम्मत होती है, एक उम्मत दावा, एक उम्मत इजाबा है। तो उम्मत दावा को जो अजाब होगा वो मुसलमानों के हाथों होगा, वो ऐसे अजाब नहीं होगा जैसे कि साहब का कुफार को हुआ करता था कि इसको उसको अजाब इस्तेसाल कहते हैं, जड़ों से उखाड़ देना, जैसे लूत अलैहिस्सलाम की कौम का अजाब हुआ, मूसा और जैसे कि मूसा अलैहिस्सलाम ने, नूह अलैहिस्सलाम की कौम का अजाब हुआ, और कौम आद, समूद और जितने हमने पढ़े हैं उनकी कौमों को अजाब हुआ कि जड़ों से ही उखाड़ दिया गया उनको। तो इन कौमों को जो अजाब होगा यानी नबी अलैहिस्सलाम की उम्मत दावत को, वो मुसलमानों के हाथों होगा। जैसे कि अल्लाह ताला ने फरमाया ना क़ातिलुहुम युअज़्ज़िबुहुम अल्लाहु बिअयदीकुम, कि मुसलमानों से फरमाया कि तुम इनसे क़िताल करो, अल्लाह ताला उन्हें तुम्हारे हाथों की वास्ते अजाब देगा, वयुख्ज़िहिम और उन्हें तुम्हारे हाथों से जलील करेगा, वयंसुरुकुम और तुम्हें तुम्हारी मदद करेगा, वयश्फी सुदूरा कौमिल मुमिनीन और उन्हें कुफार को अजाब दे के तुम्हारे हाथों के जरिए कुफार को अजाब दे के मुसलमानों तुम्हारे सीनों को ठंडा करेगा। इसका मतलब ये हुआ कि मुसलमानों के सीने ठंडे होते हैं जब कुफार को उनकी बदबख्ती और कुफर अशर की वजह से अजाब आता है। आज हमारे जो है ना मुसलमान जो है वो कुफार को अजाब आता है तो वो रेस्ट इन सोल एंड मे अल्लाह फॉरगिव यू और माफ हो जाए, और माफ तुम्हें क्या पता है कि उसके दिल में क्या था, वो कैसे मरा था एंड ऑल दिस। हाँ, कि वो एक वो जो जो ब्रिटिश क्वीन मरी थी ना, उसके बिहाव में भी किसी ने उमरा गया था शायद दुआ की थी, उमरा गया था। ओ माय गॉड, शी वाज सो ऑनेस्ट एंड शी वाज अ गुड वुमन। अजीब फजूल बकवास लिबरल सोच है ये कि ये आपका सीना क्यों ठंडा नहीं करता। एक ईमानी गैरत है, वयश्फी सुदूर कौमिन वयुज़हिबु ग़ैज़ा क़ुलूबिहिम, अल्लाह ताला फरमाए कि उनके गुस्से को ठंडा करते हैं मोमिनीन। अल्लाह ताला कुफार को तुम्हारे हाथों के जरिए अजाब देता है जिससे तुम्हारे दिल ठंडे हो जाते हैं, शिफा मिलती है और तुम्हारे गुस्से ठंडे होते हैं। वयुज़हिबु ग़ैज़ा क़ुलूबिहिम, तुम्हारे दिलों में जो गुस्सा है ना उनके खिलाफ जो भरा है वो ठंडे होते हैं। असल में ये तो तब होगा ना कि जब जिहाद होगा, जिहाद को आज इस उम्मत ने छोड़ दिया, इसीलिए मुसलमान पस्ती में। उम्मत दावा और उम्मत इजाबा, उम्मत इजाबा वो है कि जिन्होंने लबैक कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर, यानी जो मुसलमान है, और उम्मत दावा वो है कि जिन तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दावत पहुंची है, यानी जो पूरी जो आज जितने भी लोग हैं वो जो कुफार हैं वो उम्मत दावा है। जी हाँ, जिहाद सैफ की बात की जा रही है। जी हाँ, अल्लाह के दुश्मन हमारे दुश्मन होने चाहिए, ऐसे ही अलबला वलबरा यह कायद में आप पढ़ते हैं, हम कुनूद नाजला में भी तो ये पढ़ते हैं ना, उनकी हलाकत की दुआई कर रहे होते हैं, उन पर लानत कर रहे होते हैं। अच्छा, ऐसे ये जो जिस पर मुसलमान, ये भी एक थोड़ा सा वो क्लैरिफिकेशन ले लें, ऐसा ना हो कि आप जो है वो हर काफिर कौम पे अजाब आए तो आप जो है वो खुश सेलिब्रेशन में लगे हुए। इसका मतलब ये है कि वो जो काफिर, जो हर भी काफिर होते हैं, यानी जो मुआनत किस्म के होते हैं, जो हमारे मुखालिफ होते हैं, जैसे कि मिसाल के तौर पर ये फ्रांस में जो इसको थप्पड़ पड़ा था ना मैक्रोन को, बड़ा सीना ठंडा हुआ था पता है ना, तो बड़ा मुसलमानों का सीना ठंडा होता है, उसको कम से कम थप्पड़ तो पड़ा, मर जाए तो और भी सीने ठंडे होंगे इंशाल्लाह। तो इस तरह के जो काफिर है ना उसकी बात हो रही है, यानी जो मुआनिद हैं, जो एरोगेंट, और मुसलमानों कोई ऐसा मौका नहीं छोड़ते जहाँ पे मुसलमानों को बर्बाद ना कर सके, इन मुसलमानों को कत्ल करना, मुसलमानों पर पाबंदियां लगाना, मुसलमानों के खिलाफ हर वो कोशिश करना कि जिससे मुसलमान तंगी का शिकार हो जाए, इसको कहते हैं हर भी काफिर। दोस्त डिसबिलीवर्स वर एट वॉर विद मुस्लिम्स, जैसे कि हमारे पड़ोसी मुल्क में जो वो है ना, कौन सी जमात है, हाँ नहीं नहीं हाँ कौन सी है, बीजेपी। ये इस तरह की मुआनत कुफार है, जाहिर सी बात है इनको हलाकत पहुंचती है या इनको कोई अजाब आता है तो हमें खुशी होती है कि मुसलमानों का जीना इन्होंने तंग किया हुआ है। यस्तअजिलून बिल अज़ाब, ये आपसे अज़ाब का जल्दी मुतालबा करते हैं, वरना जहन्नम ला मुहीतुन बिल काफिरीन, हालांकि जहन्नम जो है वो काफरों को घेरा हुआ है, जहन्नम ने काफरों को घेरा हुआ है। कहाँ घेरा हुआ है, जहन्नम में तो अभी डाला नहीं गया काफरों को, ये इसम फाइल लाया गया है तहक्को के वकूअ के लिए, यानी जज़्म के लिए कि गोया के घेर लिया है, यानी कि इस बात की जल्दी मचा रहे हैं, अज़ाब तो उनके ऊपर घेरा हुआ है। यौम यक्षाहुम अज़ाब मिन फौकहिम, उस दिन जिस दिन अज़ाब उनको ढांप लेगा, मिन फौकहिम उनके ऊपर से,
और उनके पाओं के नीचे से, वह यकुल ज़ूकु मा कुंतुम तअमलून, और वो कहे और कहा कहेगा कि ज़ूकु चखो मा कुंतुम तअमलून, जो कुछ तुम अमल किया करते थे। तो यानी इनको फिजिकल टॉर्चर भी होगा, मेंटल टॉर्चर भी होगा। फिजिकल टॉर्चर यानी अजाब उनके ऊपर नीचे से, ये फिजिकल टॉर्चर है। मेंटल टॉर्चर यानी ज़ूकु चखो, डांट डपट, जलील रुसवाई, जिल्लत रुसवाई, डांट डपट भी बड़े खतरनाक किस्म के जो जहन्नुम के मलाइका होंगे उनसे होगी, एक मानवी अजाब है। यह इबादी अल्लज़ीन आमनू इन अर्दी वासिया, ए मेरे बंदो जो ईमान लाए, इन अर्दी। अब यहाँ से सूरत के मकसद को, उस बुनियादी थीम को या जहन में रखना, ठीक है, किस किस तरीके से उस मकसद से ये आयात जोड़ती रहेंगी आप देखेंगे। क्या है सूरत का बुनियादी मकसद? कैफियतुल इब्तिला, इम्तिहान, ईमान लाने की वजह से इम्तिहान में मुब्तला होना। या इबादी अल्लज़ीन आमनु, ऐ मेरे बंदो जो ईमान लाए हो, इन अर्दी वासिया, ये जो उबूदियत है ना, ये उबूदियत खासा है। एक होती है उबूदियत आमा जिसमें काफिर भी शामिल है, कोई चारा नहीं लेकिन अल्लाह के तहत, अल्लाह के निज़ाम के तहत उसने रहना है, अल्लाह का बंदा है वो भी, लेकिन ये उबूदियत आमा है। अल्लाह ताला ने जिन लोगों को, जिन बंदों को खिताब किया है, वो उबूदियत खासा है कि जो मुसलमान है, जो अल्लाह ताला के वाकई बंदे बनकर रहते हैं। तो ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, जिन्होंने में हमारी बंदगी कबूल की है, इन अर्दी वासिया, बेशक मेरी ज़मीन बड़ी वसी है, फ़ैया या फ़ाबुदून, बस मेरी ही इबादत करो। ये नहीं कहा कि अगर तुम्हें ईमान लाने की वजह से कोई तकलीफ आ रही है, परेशानी आ रही है, तो ठीक है रुक जाओ इबादत से, नहीं करना, जब तकलीफ हट जाए तो इबादत करना, बल्कि क्या कहा, उस जगह से निकल जाना, हिजरत कर लेना, मेरी ज़मीन बड़ी वसी है, तो जहाँ तुम्हें मसाइल पेश आ रहे हैं वहाँ से हिजरत कर लेना, वहाँ से चले आना। बहुत से लोग जो है ना वो वेस्टर्न कंट्रीज़ में रहते हैं और बहुत सारे इस तरह के सवाल करते हैं कि ये मसाइल आ रहे हैं हमारे बच्चों के साथ, हमारे बच्चों का फ्यूचर, वहाँ पे पता नहीं क्या क्या सिखाया जा रहा है, और ये सिखाया जा रहा है, वो सिखाया जा रहा है। हत्ता कि अभी हमारे हाल में जो है वो एक शख्स जो कि वहाँ पे इमाम है, वहाँ पे इमाम है अमेरिका में, यूएस में, टेक्सस में, उनसे मेरी मुलाकात हुई, तो उन्होंने कहा कि भाई हम अपने बच्चों को होम स्कूल करा रहे हैं, फिर भी हमें बहुत खतरा लगता है वहाँ पर ईमान का, और हम बस इसमें हैं, इस बार बार हर साल ये सोचता हूँ कि जल्दी कोई ना कोई मौका निकले तो मैं यहाँ से निकलूँ। भाई बहुत हालात जो है, पाकिस्तान, बल्कि पाकिस्तान बड़ी नेमत है अल्लाह की, यहाँ पे इंसान आराम से, सुकून से तौहीद पर अमल कर सकता है और दीन पर अपना अमल कर सकता है। इतनी आज़ादी शायद मैं नहीं समझता कहीं और है, बिला मुबालगा, दीन में इतनी आज़ादी कहीं और है मैं नहीं समझता जितनी आज़ादी पाकिस्तान में, ना इंडिया में, ना सऊदी में, ना यूरोप में, ना वेस्ट में, कहीं जितनी आज़ादी यहाँ है। अल्लाह का शुक्र अदा करें और जो है वो इबादत करें। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर ईमान में, ईमान लाने की वजह से लोगों की तरफ से तकलीफ आती हैं, तो वहाँ से मेरी ज़मीन बड़ी वसी है, वहाँ से हिजरत कर लेना, लेकिन इबादत फ़ैया या फ़ाबुदून, इबादत मेरी ही करते रहना। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, और तुम्हें अगर अपने वतन से मोहब्बत है तो भाई कितना, और अपने कारोबार से मोहब्बत है जिसकी वजह से तुम अपनी ज़मीन नहीं छोड़ सकते, या कारोबार जो तुमने हराम का है लेकिन तुम वो हराम कारोबार नहीं छोड़ सकते, तो भाई कितना देर ये कारोबार रहेगा, कितनी देर तुम जमीन में रहोगे, हर नफ्स ने मौत का मजा चखना है। सुम्मा इलैहि तुरजऊन, अब देखें ये मकसद, इस सूरत की थीम को मैं आयत के साथ कनेक्ट किस तरीके से कर रहा हूँ, आप इस सूरत की थीम को यानी इन आयत को सूरत के मकसद से अलहदा करके पढ़ें तो ये लज्जत नहीं आएगी। जिस तरीके से आप कनेक्ट करके पढ़ेंगे उस तरीके से आपको ये मानी और वाजे होंगे, अल्लाह ताला की मकासद, अल्लाह की मुराद और वाजे होगी। मैं अपना माना, मैं अपनी बात समझा पा रहा हूँ आप लोगों को? तो कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, अगर मैं इस सूरत के मकसद से हट के इसको पढ़ूं तो ठीक है, मौत की, हर नफ्स ने मौत का मजा चखना है और मौत को याद करने का इसमें दर्स दिया जा रहा है, और इंसान अपनी यानी ये मौत को याद रखने का इंसान को दर्स दिया जा रहा है। लेकिन अगर मैं सूरत के मकसद से उसको कनेक्ट कर दूँ तो फिर ये एक अपना दूसरा माना भी दे रहा है, और ये मैं आपको दलाइल इस्लाम में ये बात, ये मल्टी लेयर्ड अप्रोच और कुरान के एजाज में से ये मैं बात बता भी चुका हूँ आपको कि कुरान की आयत यानी सूरतों की आयत, हर हर एक आयत अपने आप में एक टॉपिक है और तमाम आयात मिलके एक टॉपिक है, बताया था मैंने ये, यानी आप देखेंगे कि आयात का बाहमी रब्त भी है, और अगर आप आयात के बाहमी रब्त के अलावा उसको बहसियत एक आयत उसको समझना चाहें तो ये अपने आप में भी एक टॉपिक है।
तो गोया यहाँ पे सूरत के थीम और मकसद के साथ अगर आप कनेक्ट करें तो ये है कि अगर ये तकलीफें आ रही हैं, आजमाइशें आ रही हैं, तो बस थोड़ा टाइम ही है और हर नफ्स ने जो है वो मरना है। तो जो तुम्हें आजमाइशें दे रहा है उसको भी मौत आनी है, उसको भी हम देख लेंगे, और तुम जो आजमाइशें बर्दाश्त कर रहे हो तुम्हें भी मौत आनी है, बस थोड़ा सा टाइम है, सब्र करना है, फिर इसके बाद जन्नत है और आसाइशें। और अगर ये तीसरा पहलू है इस आयत को अगर थीम के साथ कनेक्ट कर रहे हैं, और अगर तुम ईमान ला रहे हो लेकिन तुम आजमाइशों को बर्दाश्त नहीं कर रहे क्योंकि तुम्हें अपना कारोबार छोड़ना पड़ेगा, तुम्हें अपने दोस्त छोड़ने पड़ेंगे, तुम्हें अपनी फैमिली को छोड़ना पड़ेगा, तुम्हें अपनी फैमिली की मुखालफत करनी पड़ेगी, तुम्हें हिजरत करनी पड़ेगी, तो फिर भाई कितने कितने दिन रह लोगे, कितने दिन इन चीजों से फायदा उठा लोगे, तुम्हें मौत तो बहरहाल आनी है, सबको छोड़ के जाना है। सुम महिला ही ना तुर जाऊं, आना तो तुमने हमारे पास ही है ना, तो अच्छे हाल में आ जाओ, बुरे हाल में आओगे तो फिर मामला बड़ा खतरनाक है। वल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात, वो लोग जो ईमान लाए और नेक अमाल किए, लनबुव्विअन्नहुम मिनल जन्नति गुरफा, अब उम्मीद दिलाई जा रही है, थोड़ी सी तकलीफ है, मौत आएगी, बर्दाश्त कर लेना, बेशक वो लोग जो ईमान लाते हैं ना और जो अमाल सालेह करते हैं, जरूर बिल जरूर उनको हम खबर, हम उनको जगह देंगे, मकाम देंगे, मिनल जन्नति, जन्नत में, ऐसी जन्नत में, गुरफन, जिनके जिनमें ऊंचे घर होंगे, तजरी मिन तहतिहल अनहार, जिनके तहत, जिनके नीचे से नहरें बहती होंगी, और वहां पे मौत नहीं आनी। ये नहीं टेंशन लेना कि अगर तुम्हें दुनिया में मौत आई तो वहां पे भी मौत आएगी, वहां पे भी थोड़े टाइम की लज्जत है, नहीं, वो लज्जत दायमी है, खालिदीन फीहा, वो हमेशा की लज्जत है। ये दुनिया की तकलीफ थी जो थोड़ी सी है, खालिदीन फीहा के मुकाबले में ये लज्जत कुछ भी नहीं है। लास्ट टाइम मैंने अब्दुल कय्यिम रहमतुल्लाह की तफसीर जिक्र की थी, उसको भी जरा जहन नशीन कीजिए इस पॉइंट पे, थोड़ी सी तकलीफ है, बर्दाश्त कर ली जाए, चली जाएगी, और उस लज्जत को, उस लज्जत पर इसको जो है प्रेफर किया जाए कि जो खालिदीन फीहा, जो गैर मुनकते है, जो आज आज जो आजिल है, अगरचे थोड़ा सा टाइम बाद मिलेगी लेकिन हमेशा के लिए लज्जत है, और जो बहुत ज्यादा है, जो बहुत ज्यादा है, कितनी ज्यादा है, जन्नत गुरफ, बड़े बड़े महल्लात, ऊंचे ऊंचे घर होंगे। असल में जन्नत जो है वो, जन्नत इसका मादा जो है वो जीम और नून है, और जीम और नून वाले जितने मादे जो होते हैं उसमें मख्फी का माना पाया जाता है, इसीलिए जो फीटस होता है उसको जनीन कहते हैं, और जो जिन्नात होते हैं उसको जिन्नात इसलिए कहते हैं क्योंकि इंसान की आंखों से ओझल होते हैं। इसी तरह जन्नत को भी जन्नत इसलिए कहते हैं कि इनमें इतने दरख्त होंगे कि वो अपने बीच में जो गैप्स होंगे उनको छुपा लेंगे, हत्ता कि यानी ग्रीनरी इतनी होगी कि तुम्हें कोई और चीज़ नहीं दिखेगी, यानी अपने अंदर जो है वो चीज़ों को, स्पेस को वो छुपा लेगी, इतनी हरियाली और इतनी ग्रीनरी होगी, और नहरें इनके नीचे से चलती होंगी। मैं उमूमन जब शुरू में कुरान पढ़ता और मदरसा भी फारिग हो गया, मुझे एक कन्फ्यूजन रहती थी कि ये तहते हल अनहार, ये नहरें नीचे से कैसे जा रही हैं, जमीन के नीचे से, ये तहत, ये नीचे से कैसे जा रही, तो मुझे तफासीर में ढूंढता गया, मुझे इसका जवाब नहीं मिला कि जन्नत में घर होंगे, जन्नात होंगी, और उसके नीचे से क्या अंडर वाटर नहरें चलेंगी, क्या होगा। तो आप लोगों के जहन में कोई सवाल आता है, ये आया है किसी के जहन में, आया है, इसका जवाब मिला आपको? अच्छा, तहत का माना जो है ना, जाहिर सी बात है, ये जो हम पहले मैं समझता था, शायद हो सकता है अरबी में तहत जो है वो इस माने में भी होता है कि जैसे कि हम नॉर्थन एरियाज में जाते हैं और जो दरिया होटल के साइड्स पे चल रहे होते हैं, तो ये तहत तो नहीं होता, ये तो अमाम होता है, ये तो सामने होते हैं, ठीक है, इसको तहत तो नहीं कहेंगे कि होटलों के नीचे से दरिया जा रहे हैं। तो ये क्या है कि जन्नत कैसे, ये महल्ला ये जन्नत के तहत जा रहे हैं। तो बात यह है कि यहाँ पे जन्नत, अगर इसको लुगवी माना मिले कि ये जन्नत बेमाना दरख्त, तो ये इतने दरख्त होंगे तो उस दरख्त के तहत जो है वो नहरें चल रही होंगी, तो अब माना समझ में आ सकता है, यानी वो जन्नत बेमाना महल्लात और वो ग्राउंड नहीं है, बल्कि जन्नत जो है, जन्नत असल में गार्डन को कहते हैं, और कसरत अशजार, बहुत ज्यादा जब दरख्त हो तो उसको भी जन्नत कहते हैं, तो उस जन्नत यानी उस दरख के नीचे नहरें बह रही हैं। और ये मैंने तफसीर जो है वो तफसीर अपने जरीर अत-तबरी जो कि इमामुल मुफस्सिरीन है, वहां से मुझे ये माना मिला, लेकिन तफसीर अपने जरीर अत-तबरी जो है वो ये मुब्तदी यानी बिगिनर स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, एडवांस है, क्योंकि उनकी लैंग्वेज भी मुश्किल है, और बड़े इमाम है मुफस्सिर, बड़ी अच्छी तफसीर है। ये एक मुतवस्सित लेवल या हायर लेवल ऑफ स्टूडेंट्स ऑफ नॉलेज के लिए। नेम अजरुल आमिलीन, ये इन अमल करने वालों का बड़ा अच्छा बदला है। तो समझ में आ गई, तहत यानी ये नहरें जो हैं वो नीचे बहती हैं, किसके नीचे बहती हैं, दरख्तों के नीचे, ठीक है।
उनको इल्म जो है वो इतना मुस्तहजिर होता था कि हर फनून, यानी ऐसा लगता था कि जब वो लिखने बैठे होते तो हर फनून हर सब्जेक्ट से किताबें उनके सामने पड़ी होगी और जहां से वो चाहते वो लिखना शुरू कर देते थे। तो
ये आप देखिए, मुझे बताएं कि मैं आपको एक फायदा बताता हूँ ये नुसूस को या इल्म को हिफ्ज़ करने का। वुजू करने का क्या फायदा है बताएं, फजीलत क्या है इसकी? हाँ आजाद चमकेंगे कायर वाले दिन, हाँ और गुनाह धुलते हैं। तो ये तो हमें आमतौर पर ये फजाइल इस तरीके से पता है, लेकिन जब हदीस के अल्फाज याद होते हैं ना, एक चीज होती है वो याद होना, अल्फाज जब याद होते हैं तो वो जो है वो हर हर अमल में आपको याद आ जाते हैं। इसको कहते हैं मुस्तहज़र, रिकॉलिंग, यानी आप कोई चीज जब मेमोराइज करते हैं ना तो यू रिकॉल इट वेरी फ्रीक्वेंटली, वेरी ऑफन। और ये जो मैंने आपसे पूछा ना कि बताएं वजू के फजाइल क्या है, तो ये जो आपने रिकॉल किया ना कब किया, जब मैंने आपसे पूछा वजू के वक्त आपको चीज याद नहीं होगी, लेकिन जब आपके सीने में जब इल्म मौजूद होगा तो आप जो है वो इस इल्म को बहुत ज्यादा रिकॉल करेंगी, यानी तब मुझे आपके अंदर से निकालना नहीं पड़ेगा कि बताओ जरा, और फिर आप याद कर रहे हैं हाँ ये फायदा है, ये भी फायदा है। तो ये एक फवायद में से फायदा है कि मतलब आप अमल करते हुए आप ही जदाजी बात फजीलत जहन में रखेंगे और उससे ज्यादा एक वो है। जो आता है जो रवायत मुझे भी वो नहीं है, इल्म की जो नकील होती है तेजी से, उससे ज्यादा तेजी से निकलता है ये इल्म। तो यानी अल्लाह के अनुसार समझना है कि इसको ताहद, इसको अहद में रखो। तो इसका मतलब यही है कि ये कुरान हदीस का इल्म जो है वो दूसरे उम्र से मुख्तलिफ है, यानी ये कोई फिजिक्स या केमिस्ट्री का मसला नहीं है कि अगर आपने जिंदगी में एक दफा पढ़ लिया तो आपको वो याद रहे, ऐसा नहीं है। बल्कि कुरान हदीस का इल्म एक मोर ऑफ अ ज़िक्र है, रिमाइंडर है, कि आपको रिमाइंड कराता है, कि आपको रिमाइंड कराता है। तो अगर आप इसको छोड़ देंगे यानी इसको याद नहीं करेंगे और उसको ज्यादा तवज्जो नहीं देंगे तो होगा ये कि निकल जाएगा, ये इल्म निकल जाता है अगर उसकी इसको जो है वो इसकी केयर ना की जाए, इसकी हिफाजत ना की जाए। तो इल्म को हासिल, इल्म को याद करने की बिल्कुल फजीलत है। कुरान को याद करें, हदीस को याद करें, हदीस को याद करें, मसला हो कि आवाज का नहीं हुआ। क्लियर है आवाज, क्लियर है भाई? मसूद भाई इस पर भी क्लियर है? आपसे नहीं जा रही? अच्छा तो क्या मसला, क्या हुआ किस माइक का? चलिए जी आगे चलते हैं और आगे आयत नंबर 59, अल्लज़ीना सबरू अला रब्बिहिम यतवक्कलून, वो लोग जो सबर करते हैं, वाला रब्बिहिम यतवक्कलून, और वो अपने रब पर तवक्कुल करते हैं। किन लोगों की बात हो रही है? अल्लज़ीना, ये जन्नती और जो जन्नत में जाते हैं, ये जन्नती कौन है? जो सबर करते हैं और अपने रब पर तवक्कुल करते हैं। सबर जो है वो ख्वाहिशात इसमें है और तवक्कुल जो है वो यकीन के लिए, यानी सबर किस लिए किया जाता है? ख्वाहिशात को कंट्रोल करने का, और तवक्कुल जो है वो किस लिए किया जाता है? जब यकीन होता है ना आपको अपने रब पर, आप तवक्कुल भी करते हैं, और यकीन जो है वो शुबू व शुबहात के मुकाबले में, यानी इंसान आप देखें ना, दीनी जो रूहानी अमराज है, दीनी अमराज है दो हैं, एक है शुबूक, एक है शुबहात। शुबूक किस लिए आते हैं, शुबूक व शुबहात किस लिए आते हैं? वो इसलिए आते हैं कि इल्म कमज़ोर होता है, ठीक है, इल्म कमज़ोर होता है। और शहवत परस्ती का मर्ज किस लिए आता है? सबर कमज़ोर होता है, सबर कमज़ोर होता है। तो एक इंसान जो अगर सबर भी करे और अल्लाह पर यकीन भी करे तो ये दोनों मर्ज का इलाज है, और ये दोनों मर्ज दीन की, दीन में गुमराही का सबब, दो बुनियादी असबाब है दीन की गुमराही की। वाला हम नहीं तवक्कुल करूँ और अपने रब पर तवक्कुल करते हैं। मैं थोड़ा सा रुक के सोच रहा था इसे कि अल्लज़ीना सबरू, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आप भी सोचें, लेकिन जारी बात अभी फिलहाल कंक्लूजन पर इस तरह ना है, एक सोचने के पहलू में आपको बता रहा हूँ, सोचने के पहलू किस किस तरीके से होते हैं, लेकिन बहरहाल अभी जहन काम नहीं कर रहा। अल्लज़ीना सबरू, वो लोग जो सबर करते हैं, ये सबरू जो है फिल माजी आया है, और यह तवक्कुल जो है मुबारा है,
अभी जो फेले माधी और मुदारे में जो तबद्दुल और तगैर आता है ना इस तरीके से, तो इसमें कोई ना कोई हिकमतें होती हैं और इसमें कोई ना कोई हिकमतें होती हैं। तो बहरहाल इसमें मैं कुछ पॉइंट्स कुछ सोचने की कोशिश कर रहा था, गौर व फिक्र करने की, लेकिन कुछ अभी फिलहाल जो है वो आ नहीं रहा था। तो कई ये मिंदा बदल रहा था मैंने वो रिस्क कहा, और कितने ही ऐसे जानदार हैं लाता हमें लोग रिस्क कहा जो अपने रिस्क को उठाते नहीं है। अल्लाह यरज़ुकुहा, तो तुम्हें किसका किसकी टेंशन है, हो गई तुम्हें किसकी टेंशन है, तुम्हें किसकी फिक्र है, रिस्क की फिक्र है, तो भाई अल्लाह के जिम्मे है ना रिस्क, हर जानदार पर अल्लाह का अल्लाह के जिम्मे है रिस्क। अल्लाह यरज़ुकुहा, अल्लाह यरज़ुकुहा वइय्याकुम, अल्लाह ताला तुम्हें भी देता है, अल्लाह ताला उन्हें भी देता है और तुम्हें भी देता है, वही समी और अली वो खूब सुनने वाला है जानने वाला है। तुम अपना दिल एक समी और अली जात से लगा रहे हो और रासिक से लगा रहे हो, तुम्हें किसी चीज़ पर खौफ नहीं होना चाहिए, यानी ये वही इसको इन आयात को अगर मकासद के साथ आप जोड़े। ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وجيه كان جي نعم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر لا يقولون الله اور اگر یہ آپ سے پوچھیں ولئن سألتهم سوری اگر آپ ان سے پوچھیں من خلق السماوات کہ کس نے آسمانوں کو پیدا کیا والأرض اور زمین کو وسخر الشمس والقمر اور شمس اور قمر کو کس نے مسخر کیا لا يقولون الله तो ये जरूर भी जरूर कहेंगे कि अल्लाह ताला है। अन्ना ये सब तो कहाँ फेरे जा रहे हैं, कहाँ बहकाए जा रहे हैं, यानी अगर आप इसको सूरत के मकासद से अगर काट के देखो तो इसमें तौहीद का इस बात किया जा रहा है, मुशरिकीन मक्का का अकीदा बताया जा रहा है कि तौहीद उलूहियत पर ईमान रखते हैं, तो फिर क्या मसला है कि तौहीद उलूहियत पर ईमान रखते हैं। लेकिन अगर आप इसको मकसद सूरत के साथ जोड़ें तो माना ये बनेगा, इस तरह इशारा है कि वो अल्लाह जिसने आसमान जमीन पैदा किया, जिसने सूरज और चांद को तुम्हारे लिए मुसफ़र कर दिया है, उसके लिए क्या मुश्किल है कि वो तुम्हें रिस्क दे। तो तुमने अपने दीन को नहीं छोड़ना, तुमने अपनी अल्लाह ताला की इबादत को नहीं छोड़ना, तुमने ईमान को नहीं छोड़ना, तुमने अगर तुम्हें तुम्हें अगर रिस्क का खौफ है, तुम्हें अगर कारोबार का खौफ है, तो भाई ये बड़ी बड़ी हस्तियां जो है ना सूरज चांद ये अल्लाह ताला ने मुसफर कर दी है, ये अल्लाह ताला के हाथ में, जरा देखो तो सही कहाँ पे कह जा रहे इसमें। हाँ ऐसे ही बुनियादी बात यही है। अब ये ऐसे ही है कि मिसाल के तौर पर आप कह रहे हैं आप एक बादशाह के दरबार में जाते हैं और बादशाह के दरबार में आप कहते हैं कि बादशाह जी मैं आपकी बात तो मानता हूँ लेकिन असल में जो है ना मुझे डर है, मुझे डर है कि कोई मुझे मारेगा। बादशाह कहेगा कि भाई पूरी सल्तनत मेरे कब्जे में, पुलिस मेरे कब्जे में, तो तुझे कौन मारेगा, तुझे कौन नुकसान पहुँचाएगा। अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि आसमान ज़मीन का खालिक हुआ, सूरज चांद की बड़ी बड़ी हस्तियां उसके कब्जे में है, उसने मुसफ्फर की है तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए, तुम्हारे के अल्लाह के बारे में ये गुमान है वो तुम्हें रोजी से महरूम कर देगा, खास तौर पर जब तुम अल्लाह के रास्ते पे निकले हो, अल्लाह पर ईमान लाए। अल्लाह यरज़ुकु रिज़्क़ लिमन यशाउ मिन इबादिही व यक़दिरु लहु, अल्लाह ताला जो है वो रिस्क को फैला देता है जिसके लिए चाहता है, मिन इबादिही अपने बंदों में से। तो ये ना सोचना कि जो तुम्हें दीन की वजह से आजमाइश आ रही है उसकी वजह से दीन की वजह से रिस्क में कमी आ रही है, ऐसा नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला की मशीयत है, अल्लाह ताला जिसके लिए चाहता है रिस्क को कम कर देता है, जिसके लिए चाहता है उसके लिए वो सब पैदा कर देता है। इसका ताल्लुक दीनदार होने ना होने से या ईमान लाने ना लाने से नहीं है। वयक़दिरु लहू में ये जो लहू है ना इसमें एक ये माना भी आ सकता है कि ये लहू में जो हुआ जमीन है कि मन की तरफ जा रही है कि अल्लाह ताला जिसके लिए चाहता है रिस्क को वसी कर देता है और उसी के लिए जिसके लिए वसी कर रहा है उसी के लिए कभी कभार कम भी कर देता है। ये लहू में ये माना भी आ रहा है। अगर ये माना होता अल्लाह से रिस्क लेने के इशारे होने बाद ही वही कहते हैं तो फिर ये हम कहते हैं कि ये भी माना हो सकता है कि अल्लाह ताला जिसमें चाहे रिस्क वसी कर देता है, जिसमें चाहे रिस्क कम कर देता है। लेकिन लघु में जब वो जमीन जो वहाँ वहीं पर लौट रही है, जिस जमीन पर रिस्क के कुशादा करने की बात हो रही है, तो बात ये हो रही है कि ये मत समझना कि जिसके लिए रिस्क कुशादा हो गया तो वो कोई उसके लिए कुशादा ही रहेगा, बल्कि अप्स एंड डाउन आते रहेंगे, हो सकता है उसके लिए अल्लाह ताला रिस्क में कमी कर दे, या हो सकता है कि अल्लाह रिस्क जो है वो आम है, ये माना भी निकल सकता है कि रिस्क आम है, हेल्थ ये भी रिस्क है, एल ये भी रिस्क है। तो मीम माजक ना उम्मीद फितरों की तफसीर मौलाना ने ये बात की है कि सिर्फ ये बात नहीं है कि जो माल हमने दिया उसी में से सत्ता करते हैं, बल्कि जो एल दिया उसमें से भी सत्ता करते हैं, यानी इन जो हेल्थ दिया उसमें भी सभी सत्ता करते हैं, यानी अल्लाह के रास्ते में दौड़ लगाते हैं, लोगों की खिदमत करते हैं। तो जो भी अल्लाह ताला ने दिया है वो रिस्क है। तो यानी ये मत समझना कि जिसको हमने माल में ज्यादा दिया है तो उसको हमने
علم میں بھی زیادتی ہے. علم ایک رزق ہے, مال ایک رزق ہے. مال اگر دیا کم دیا ہے تو بہت ممکن ہے کہ اس کو علم کا رزق بہت زیادہ دیا, تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہے مال کا رزق زیادہ کر دے اور جس کے لیے چاہے اسی میں سے اس کا علم کا رزق کم کر دے, علم اس کو بالکل بھی نہ ملے. پھر سر ان اللہ بکل شیء علیم, بے شک اللہ تعالیٰ, اور یہ رزق کی کمی اور زیادتی یہ ایسے نہیں ہے, رینڈم نہیں ہے بغیر کسی حکمت کے, بلکہ اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کہ کون کس کو زیادہ رزق دینا چاہیے, کس کو زیادہ نہیں دینا چاہیے. بہت ممکن ہے کہ اگر ایک شخص ہے وہ اپنی دعائیں مانگ رہا ہے لیکن اللہ تعالیٰ اس کی رزق میں فراقی نہیں دے رہے, شک نہیں دے رہے, تو بہت ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر اس رزق میں کچھ آدمی دے دے تو وہ دین سے پھر جاتا. یہ بہت ممکن ہے, اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں کہ اللہ تعالیٰ میری جو چیز نہیں دے رہا میری چاہت کے باوجود, وہ اللہ تعالیٰ کی کئی حکمتیں ہوتی ہیں.